आप करो ना। तुमको भी है खबर, मुझको भी है पता, हो रहा है जुदा दोनों का रास्ता। दूर जाके भी मुझसे तुम मेरी यादों में रहना, कभी अलविदा ना कहना, कभी अलविदा ना कहना, कभी अलविदा ना कहना। तुमको भी है खबर, मुझको भी है पता, हो रहा है जुदा दोनों का रास्ता। दूर जाके भी मुझसे तुम मेरी यादों में रहना, कभी अलविदा ना कहना, कभी अलविदा ना कहना, कभी अलविदा ना कहना। पल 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 हर पल हर पल कैसे कटेगा, पल हर पल हर पल, पल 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 हर पल हर पल कैसे कटेगा, पल हर पल हर पल। दिल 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 में मची है मची, मची है हलचल हलचल हलचल, कैसे कटेगा पल हर पल हर पल, कैसे कटेगा पल हर पल हर पल। पल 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 हर पल हर पल कैसे कटेगा, पल हर पल हर पल। हर घड़ी बदल रही है रूप जिंदगी, छाँव है कहीं कहीं है धूप जिंदगी, हर पल यहाँ जी भर जियो, जो है समा कल हो ना हो, हर पल यहाँ। थैंक यू। जो है समा कल हो न हो। थैंक यू। Good morning. On behalf of Flo, I would like to extend a very warm welcome to our chief guest speaker, Shri Sonu Nigam ji, our moderator Sushant Mehta, past presidents, presidium, governing body members, guests, and one and all present here. Har ghadi badal rahi hai roop zindagi, chhaon hai kabhi kabhi hai dhoop zindagi, har pal yahan ji bhar jiyo, jo hai sama kal ho na ho. These memorable and iconic lines have given direction to me and has become a life mantra for me. I'm sure many of us resonate with the same emotion. Music touches, music heals, music invites, and music unites. It is one of the most powerful arts that connects us all.
He's one of the most, he's the one with the golden voice, the one who has sung it all, the most popular and successful playback singer in the Hindi cinema. He has been recognized and acknowledged with several accolades, including a National Film Award, 2 Filmfare Awards, 2 Filmfare South Awards, and has been decorated with one of India's highest recognitions, the Padma Shri. With over 5,000 releases, with over 5,000 releases to his name in multiple languages, he has carved his name deep in the Indian musical legacy. He's versatile, talented, phenomenal, and has sung every genre and style of music, taking us through pain, anger, love, and heartbreak. Known as the modern Rafi, the Lord of Chords, and the Master of Melody, it's my honor and privilege to welcome the man himself, Sonu Nigam. Welcome, Sonu. I now request our President Flo Jayanti Dalmia Ji, past presidents Abba Dalmia and Mukta Jain Ji, Nina Malhotra Ji and Mukta Jain Ji and Anuradha Ji to please come and felicitate Sonu Ji. Could I request Vasvi ji and Malvika ji to come on stage and take a quick picture? So we have done away with flowers in flow, and the green certificate, we honor our speakers with the green certificate, in which we plant trees in the name of the speaker. Vasvi ji and Malvika ji, please stay on stage. I would now like to welcome our moderator for the day, Mr. Sushant Mehta, founder and CEO of B Studios. Sushant Mehta is one of the leading entertainment and sports editors in the country. He has been the face of leading media houses for 15 years before starting his own venture, B Studios. I now request Jayanti ji and Malvika ji and Vasvi ji to felicitate Mr. Sushant Mehta. Thank you, past presidents, and I'm really sorry about the mess up. I got the names wrong in my list. I now request Afiki Flow President 2022-23, Mrs. Jayanti Dalmia, to give her welcome address. Namaskar, and a very good morning to everyone here. It is my absolute honor to welcome each one of you to this special event today. We have with us the man with a voice that has become the pulse of India, a singer who needs no introduction, Mr. Sonu Nigam.
A warm welcome to you, sir. Thank you, Sonu ji, for giving us your valuable time from a really hectic schedule. To moderate the session, we have Sushant Mehta, founder and chief executive officer at B Studios. Over the last 15 years, Sushant has redefined entertainment and sports, reporting through top performing marquee shows and special episodes at a national and international scale. This is for you, Sonu. Kahat Kabira Hari Gun Gana, Gavat Nachat Vaikunth Jana. Singing is the easiest way to connect to Him, the Lord. And I think you do that. Give Sonu any song and he will make it his own with his signature style. He keeps it melodious, effortless, and soulful. I am sure every one of you will agree that his charisma and stage presence is simply irreplaceable. The ace singer composer might have crooned in almost all Indian languages, a Padma Shri awardee, and winner of innumerable film awards. Sonu is someone who has always stood firm on his beliefs and principles. We look forward to be inspired by the life journey of you, trailblazer Sonu Nigam. I must mention that Flow is the most apt platform to connect, learn, and grow. Here I may briefly mention that Flow is one of the most prestigious and recognized business organizations pertaining to women empowerment. It is the oldest business chamber of commerce for women in South Asia, with 8,000 members across 19 chapters pan-India, with a history of 38 successful years of women empowerment initiatives. We recognize the success stories of true achievers and provide a platform for the members to be inspired by them. Who else can be an apt example for a passionate dreamer who scripted his own destiny and reached the zenith of accomplishment in the music and entertainment industry? From a child prodigy to becoming the master of melody, his journey is truly inspirational. This program is an excellent opportunity to be motivated by his life journey. I am personally very thrilled to listen to his journey and would especially want to know more about the inspirational women in his life who have helped him script his own destiny. We are really looking forward for this session, Sonu ji. Namaskar. Thank you. Thank you, Jayanti ji. We have heard his songs. Now let's hear his musical story in his own words. Sushant, I would request you to take this session forward now. Check. Check. Good morning, everyone. The Fiki Ladies Organization, all you beautiful souls over here. And honestly, I feel blessed every time that I meet Sonu ji, because first of all, he's an artist par excellence. Nobody has the kind of vocal quality that he has. Plus, he's somewhat obsessed with music. Also, what is in his heart, he always speaks his heart. So this is going to be intense. So please buckle up and a huge round of applause for our trailblazer, Mr. Sonu Nigam. Let's get into it. Abhi aap se piche pucha Jayanti ji ne bhi ki you haven't changed. Aap log bhi dekhi rahe hain ki he hasn't changed, right? He's the same. And he's unse pucha bhi raaz kya hai, to bol rahe hain ki main khush rehta hun. But that's a very simplistic answer. Let's dive deeper into it. I have met you many times now. I think a couple of years that I haven't seen you, but still, that's true. You are always the same. First of all, good morning, everyone. Aapko bahut bahut namaste, mera. And Sushant, aapko bhi bahut bahut namaste. It's a pleasure to be with all of you, and I'm here because of my very... He's not just a colleague of mine, but also we have a very beautiful connection of the soul. Lalit Ji is here sitting with me, so
when he said that I should be here, I thought it must be something that I should be visiting and attending. So here I am with all of you, and feel so happy to be here. Thank you for all the kind words. Thank you for आपने मुझे इतना इज्जत दी, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद. थैंक यू वेरी मच सभी के लिए, सभी को. आई थिंक एक तो कारण यह है कि मैं बहुत जल्दी आ गया था. आई केम वेरी वेरी अर्ली इन दिस इंडस्ट्री. आई केम व्हेन आई वाज 18 इयर्स ओल्ड इन 1991. सो कितना भी कुछ कर लीजिए, 30 साल हुए हैं अभी मुझे, 30 इयर्स तो मुंबई आया हुआ है मुझे, 30 से ऊपर, हाँ 30 एंड हाफ ईयर्स हो गए अभी. सो आई एम गोइंग टू बी 49 इन जुलाई. सो क्या हो गया कि मेरी जो मेरा क्या बोलते हैं उसको, जो मेरा वर्क का जो मेरा रेपर्टोर है ना, वो क्योंकि मैंने जल्दी शुरू कर लिया, इसलिए लॉट ऑफ पीपल वर नॉट इवन बॉर्न व्हेन आई स्टार्टेड डूइंग सारेगामा एंड व्हेन आई हैड माय अर्लीस्ट सॉन्ग्स. आज उनके बच्चे हो गए, आज वो इतने बड़े हो गए, तो उनको लगता है कि अरे तो पूरा कोई बहुत एंशियंट आदमी है, बहुत टाइम से जब से हम पैदा हुए तब से हिट है. तो इसलिए बोलते आप तो बदले नहीं. एक्चुअली कुछ तो ये है कि ऑफकोर्स आई लीड अ वेरी वेरी स्पेशल लाइफ. तो वो जो सोनू बॉम्बे गया था दिल्ली से सिंगर बनने के लिए, वो मर गया. ये नया, ये इसका रीबर्थ है. 15 साल से वो सोनू नहीं है, वो मर गया, वो पहला सोनू. सो ये जो है एक अलग सोनू है, तो वो इसको खुश रखता है. अच्छा, वील डाइव डीपर इन दिस कि जो सोनू था पहले, राइट, 18 साल का लड़का जी, यहाँ पर यू वर इन दिल्ली, रेंटेड अकोमोडेशन, आपके पास अपना शुरू में फ्लैट भी नहीं था. नहीं, यहाँ तो यहाँ था, बॉम्बे में नहीं था. बॉम्बे में नहीं था. उसके बाद यू नो यू स्टार्ट वर्किंग एंड यू नेवर लुक बैक. बट यू टोल्ड मी वंस के भगवान ने मुझे बोला, यार तेरे को एक साथ नहीं दूंगा, तेरे को धीरे धीरे दूंगा. तो मैंने पहले गाने गाए, फिर सारे गामा, उसके बाद बॉर्डर आती है, उसके बाद और गाने आते हैं, आते ही रहते हैं, और फिर कल हो ना हो, एज यू हर्ड, इट बिकेम एन एंथम एंड आई थिंक दैट वॉज द पिनिकल ऑफ सोनू निगम. बट लेट्स स्टार्ट विद जो आपने बोला कि वो सोनू अब नहीं है, उस सोनू के बारे में थोड़ा बताएं. एम्बिशियस, यू नो, लुकिंग टू मेक योर मार्क, क्या माइंडसेट था उस टाइम पर? देखिए, जब आप किसी इंडस्ट्री में जाते हैं, कहीं भी एक प्रोफेशन में जाते हैं, तो आप ये भी सीख, आप अपने बड़ों से सीखते हैं क्या करना है, फिर आप अपने बड़ों से ये भी सीखते हैं क्या नहीं करना है. तो मैंने ये भी बहुत सीखा कि क्या नहीं करना है. मैंने देखा कि लोग कभी भी उस मनस्थिति पर नहीं पहुँच पाते जहाँ पर वो कभी खुश महसूस करते हैं. कितना मतलब क्या चाहिए आपको, कितना, कहाँ पे आपका एक मन बन जाएगा कि अब मैंने जो पाया है, जो मैंने अचीव किया है, ये मेरी उम्मीद से भी ऊपर है. आप ये कब मानेंगे? मतलब मैं जैसे मैं देखता हूँ अमिताभ बच्चन साहब को, हमारे आइडल रहे हैं वो, पर मैं हैरान होता हूँ कि वो इतनी इस उम्र में भी इतना काम क्यों कर रहे हैं. वो कब घूमेंगे दुनिया, वो कब देखेंगे. मैं किसी आश्रम में जाता हूँ या कभी मैं सब, तो मुझे कि वो कैसे करते हैं, ये हैट्स ऑफ टू हिम. पर ये उनकी मनस्थिति है, उनको उसी करने में मोक्ष की प्राप्ति हो रही है. मैं जब बॉम्बे गया था दिल्ली से, तो हमारे दिमाग में एक ही लक्ष्य था, दैट आई एम गोना बी नॉट वेस्टिंग माय यूथ. सो माय फादर हैड टोल्ड मी समथिंग वेरी ब्यूटीफुल व्हेन आई वाज स्ट्रगलिंग. ही सेड दैट या तो तू, क्योंकि मैं 18 साल का था, दिल्ली में हम खूब पैसा भी कमा रहे थे, शोज कर रहे थे, मैं, मेरे पापा, वी वर डूइंग वेल इन दिल्ली. टू लीव एवरीथिंग, an empire in Delhi and go back and start from scratch in a place like Mumbai, where you have the best of the people coming from the entire world, not just India, but the best of the people coming from the entire world to pursue the acumen. Us samay aap Mumbai mein jana, apni padhai chhod ke, main padhai mein, I was the topper of my school, to wo sab interest apne chhod ke naye jagah pe jana, scooter mein ghumna, struggle karna, to wo bahut mushkil kaam thi. To mere father ne mujhe kaha tha ki dekh, tu dikhne mein acha hai, tu gaata acha hai, tu padhai mein acha hai, तेरे पास लड़कियां बहुत आएंगी, तो तू या तो ऐसा कर कि तू या तो अभी ऐश कर ले और बाद में धक्के खाना, या तू अभी धक्के खा ले और बाद में ऐश करना. तो ये बात मेरे दिमाग में आ गई. तो मैंने क्या किया, मैं जब गया मुंबई में, तो मैंने दोस्त ही बनाए. मैंने अपने रूम में टीवी नहीं रखा. इवन जब मैं फेमस हो गया, जब मेरा अपना चार कमरे का हमारा, सबसे पहली बार हमने पैसा देखा थोड़ा सा, तो घर में 6-6 गाड़ियाँ आ चुकी हैं, तब भी मेरे बेडरूम में टीवी नहीं था, क्योंकि टीवी देखूंगा उससे अच्छा तो मैं रियाज कर लूँ. तो मैंने अपने आप को वैसे किया पूरा कि आई विल नॉट फोकस, उठाऊंगा नहीं. ऑब्वियसली आई हैड अ गुड टाइम, आई हैड, व्हेन आई ग्रू अप, जब थोड़ा मैं सेटल हो गया, तो आई हैड ब्यूटीफुल रिलेशनशिप विद ब्यूटीफुल पीपल, वो अलग बात है. लेकिन मैंने उस समय पार्टी या दारू
या सिगरेट ये सब मैंने उस समय, अब मैं सोशलाइज करता हूँ, टुडे आई एंजॉय माई सेल्फ बिकॉज अभी हम दोस्त वोस्त बन गए, हमारे बड़ी उम्र भी हो गई हमारी, सो वी कैन यू नो वंस इन अ वाइल सोशलाइज, बट एट दैट पॉइंट टिल द एज ऑफ 34-35 आई डिड नॉट सोशलाइज एट ऑल. सो वो सोनू अलग था, उसके दिमाग में सिर्फ था कि अच्छा गाना है, और अपनी मेरी मम्मी का मुझ पर बहुत बड़ा इंफ्लुएंस रहा है, मेरे पापा तो अच्छा गाते हैं, मेरी मम्मी भी बहुत अच्छा गाती थी, सो शी वॉज द वन हु एक्चुअली मेरे अंदर में उन्होंने जो सोनू डाला वो उन्होंने काफ़ी उसमें उनका हिस्सा है. मैं पूरा नहीं कहूँगा क्योंकि मैंने खुद अपने आप को बहुत सिखाया है, तो मैं एकदम अपने माँ बाप जैसा नहीं हूँ, तो पर शुरुआती प्रारंभिक समय में मेरे माता पिता का मुझ पर बहुत बड़ा असर रहा है और मेरी मम्मी का ज़्यादा रहा है ख़ासतौर से. सो मेरे दिल में ये था कि मेरी आई कैन नॉट लेट माई पेरेंट्स डाउन, आई हैव टू वर्क हार्ड एंड आई हैव टू यू नो, हम इतना छोड़ के आए हैं दिल्ली से बॉम्बे, तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि हम लोग विफल होके वापस आए. सो वो एम्बिशन था बहुत ज़्यादा. देन ओवर द इयर्स आई रियलाइज दैट यू हैव टू फाइंड यू नो यू कैन नॉट ऑलवेज बी दैट aggressive, ambitious person in your life, because today when I have my son, I do not put any smallest of element of ambition in him. I tell him to tu thoda mehnat kar lena jo bhi karna, but I never tell him tujhe ye banna hai. Ye bhi ek nasha hai, kuch banne ka nasha, kuch paane ka nasha. Wo hum aaj isliye keh sakte hain, wo humne pa liya, bahut enjoy bhagwan ne kiya, lekin you cannot always be in this dream ki are isme mera gana kyun nahi hai, are ye mera kya ho gaya, are mera kaise ho gaya, wo main flat kab lunga, wo liya humne bahut acha liya jo bhi liya, but you cannot always dwell on this. There is a world, so many dimensions to be explored. When I went to yoga in 2004 at the behest of my sister, I got so crazy. That's wo sunu जो पहले बॉम्बे से सिंगर बॉम्बे आया था वो उतना पागलपन नहीं कर सकता कि 6 घंटा रोज योगा करे. उसको सिर्फ गाने गाने थे और उसको पैसा कमाना था और फेमस होना था, और वो तो वो सोनू अलग था. 2004-2005 के बाद भी जो सोनू हुआ वो अलग हो गया, फिर वो पहले वाला खत्म होता गया, वो फिजल आउट हो गया वो. राइट, पापा ने बोला कि अभी धक्के खा बाद में ऐश कर, तो धक्के तो खा लिए, ऐश के बारे में नहीं बताया आपने. मैंने बताया आपको वो वाला पोर्शन आपने स्किप कर दिया. मैंने आपको बताया खूब, मैंने आपको दोनों बात बताई. मैंने बोला कि इनिशियली आई डिडंट हैव गर्लफ्रेंड्स, आई डिडंट हैव फ्रेंड्स, देन आई हैड मेनी एंड मेनी गर्लफ्रेंड्स, यू मे इमेजिन व्हाटएवर, फ्रेंड्स गर्ल्स एंड बॉयज बोथ सोशलाइजिंग. ऑनेस्टली स्पीकिंग सिंगिंग बोल दिया आपके साथ, यू नो सिंगर्स हैव दिस चार्म, राइट? एंड आई आस्क, वेल नॉट ऑल, दे नॉट ऑल, ओके आई विल गिव यू दैट. But I asked Sanjay Dutt once ki bhai, unhone bola tha ki you were in 3 relationships at one time, right? To unhone bola ha wo bach ke karna padta hai yaar, thoda dekh ke to matlab maar padti hai agar aise ho to. So was that a problem? kahan baith ke kaun sa sawal puch rahe hain aap? Aapne shuru kara topic. Maine bilkul shuru nahi kiya. Acha, maine bilkul shuru nahi kiya, bilkul ye baat shuru nahi ki maine. Acha, theek hai. Aapke hi jo pehle wala daur tha us pe wapas jata hu. Money was a motivation, fame was a motivation, you wanted to be the number one singer. Was that it? Nahin. We knew that money will come. But my father and me, I knew that jhoota fame mujhe nahin milna chahiye. Matlab, agar main kahin khada hoon, toh mujhe log ye na bole ki, yaar ye kaise aa gaya? Jab mujhe abhi, in fact, itne saalon ke baad mein, Padma Shri mujhe mila, toh log yehi keh rahe hain ki, aapko mila nahin tha abhi tak. तो ये अच्छी बात है ना, बजाय कि ये बोलने के कि अरे इसको कैसे मिल गया इतनी जल्दी. सो वैसे ही हमने ये सोचा था कि क्योंकि सीख तो पाया नहीं था म्यूज़िक इतना, ऑनेस्टली आई डिड नेवर गॉट टू लर्न म्यूज़िक, लेकिन लोगों से बहुत सुन सुन के शिक्षा ग्रहण की. सो दिमाग में यही था कि अच्छा गाएंगे तो अच्छे गाने मिलेंगे, इज्जत होगी तो काम मिलेगा, क्योंकि ये बात मैं जानता था कि जब तक आपके, मेरे फादर ने भी कहा थी ये बात, इज अ वेरी इंटेलिजेंट मैन, तो उन्होंने कहा था कि जब तक तुम्हारे पेयर्स, जब कलीग्स तुम्हारे बोलते हैं कि ये गुणी आदमी है तो तुमको इज्जत मिलती है. कलीग्स को बोलना चाहिए कि इसको काम आता है, इसको ये नहीं बोलना चाहिए कि अरे ये क्या ऐसे कैसे बिसुरा गा रहा है, या ताल का पता नहीं है, इसका पता नहीं है. सीखा मैंने कुछ नहीं था, पर मैंने सब कुछ सीखा है. मैंने हारमोनियम अपने आप सीखी है, मैंने पर्कशन बजाना अपने आप सीखा है, मैंने गाना अपने आप सीखा है, सुन सुन के टाइपिंग मैंने अपने आप सीखी है, मैंने बहुत कुछ पामिस्ट्री मैंने अपने आप सीखी है, न्यूमरोलॉजी अपने आप सीखी है मैंने, तो आई हैव लर्नड अ लॉट इन माय लाइफ. योगा मैंने टीचर से सीखा है ऑब्वियसली. सो या तो द थिंग इज पैसा बाद में था, बाय प्रोडक्ट होता,
काम काम पे ध्यान पहले काम केमिस्ट्री न्यूमरोलॉजी एस्ट्रोलॉजी तब क्या था हम लोग स्ट्रगल करते थे तो रात को टीवी देखते रहते हमें तो खाली वक्त पे मैं पढ़ता था उस समय तो आई बॉट अ कपल ऑफ बुक्स कीरो की न्यूमरोलॉजी कीरो की केमिस्ट्री ब्रेन स्टडी ये वो क्या क्या मैं बहुत बहुत पढ़ता था एक्यूरेट आपने जितना स्टडी करा उसके हिसाब न्यूमरोलॉजी को मैंने काफ़ी जज किया है केमिस्ट्री को मैं इतना मैंने इतना अध्ययन नहीं किया न्यूमरोलॉजी तो मुझे हाथों पे आती है रटी हुई मुझे न्यूमरोलॉजी इट वर्क्स लॉट ऑफ टाइम्स इट वर्क्स अच्छा मैं जयंती जी विल आल्सो आस्क सम क्वेश्चंस आई विल गिव हर द माइक एक सेकंड मैम को इधर से आपने सोनू जी आपने 2000 से ज्यादा गाने गाए हैं नहीं 6000 के 6000 गाने गाए हैं इन 10 लैंग्वेजेस में गाए हैं या और ज्यादा 32 लैंग्वेजेस तो मेरे सब गलत हो गया रिसर्च एक्चुअली मैं सब डॉक्यूमेंट रखता हूँ तो अभी कुछ हाल ही में मैंने एक लिस्ट बनाई थी कि मैंने किस किस भाषा का मेरे फोन पे है पर मेरा फोन रखा नहीं था मैंने काफ़ी गाना मैंने स्टेज को मिला के मतलब संस्कृत से लेकर डच में गाया हुआ है सिंहलीज में गाया है तो ये सब जो जो कहीं लोगों ने वो मैं गा चुका हूँ आप ये कैसे कर लेते हैं आप डू यू हैव अ नेचुरल फ्लेयर फॉर लैंग्वेजेस देखिए किसी भी चीज़ का क्रेडिट लेना अपने आप में बड़ी पॉम्पस बात होती है मैं ये नहीं कहता कि मैं करता हूँ मुझे भगवान ने वाकई में बहुत अच्छी ज़िंदगी दी है मैं कैसे करता हूँ मुझे खुद नहीं पता ऑनेस्टली एंड ये कोई कहना बड़ा सा लगे अरे हमने तो थोड़ा एफर्ट करते हैं पीपल टेक क्रेडिट्स वेरी इजीली बट आई रियली बिलीव दैट यू मस्ट ऑलवेज कीप थैंकिंग द योर स्टार्स द कॉस्मोस द यूनिवर्स अराउंड यू बिकॉज कैसे हो जाते हैं मुझे नहीं पता चलता मैं कुछ वो मुझे बताते हैं और मैं लिख लेता हूँ मैं देवनागरी में लिखता हूँ अनलेस इट्स एन इंग्लिश सॉन्ग अदरवाइज ऑल द लैंग्वेज दैट हैव संग आई राइट इन देवनागरी बिकॉज देवनागरी इज कमाल की लैंग्वेज है कुछ भी ले सकते हैं आप उसमें यू नेवर हैव टू लर्न स्पेलिंग्स इंग्लिश में आप लास्ट तक स्पेलिंग सीखते रहते हैं देवनागरी में आपको कुछ भी बोल दिया जाए किम कम कर्तव्य विमोड आप लिख सकते हैं फटाफट इफ यू नो देवनागरी सो यू कैन राइट एनीथिंग निन्नारा दारदू या जो भी आप किसी भी लैंग्वेज में पढ़ रहे हैं आप है ना कन्नले तो वो मैं लिख लेता हूँ एंड देन आई गेस द आर्ट ऑफ इम्पर्सनेशन प्रॉबली जब वो सिखा रहे हैं तो वो कैसे मुँह खोल रहे हैं किस टोन में गा रहे हैं बिकॉज जब हम साउथ के गाने गाते हैं तो मैं हमेशा दिमाग में रखता इनिशियली एस टू की एस पी बालसुब्रमण्यम जी इन माई माइंड कि कैसे इनका स्टाइल है इनका प्रोजेक्शन का स्टाइल कैसा है बिकॉज हर गाने की अदायगी का एक सुर होता है एक तो गाने का सुर होता है और एक उस गाने का अलग सुर होता है उसकी ट्यून की बात नहीं होती आप जैसे कोई गज़ल होती है गज़ल में आप जब गज़ल बयां करते हैं तो आप कैसे अगर आप कह रहे हैं तुम इतना जो मुस्कुरा रही हो तो ये गाना सुर में गाया मैंने पर सुर में नहीं है समझा सुर में गाया है मैंने पर ये उस गज़ल का सुर नहीं है तो आपको वो लैंग्वेज का सुर पकड़ना पड़ता है कि आपने जिस लैंग्वेज को पकड़ा है तो आप उसके उस पर गा रहे हैं कि नहीं गा रहे फॉर एग्जाम्पल इंग्लिश गाना है एवरी नाइट इन माई ड्रीम्स आई सी यू आई फील यू तो बहुत पहले मैंने एक बार आइटम निकाला था कि अगर ये गाना उदित जी गाते हैं तो कैसे गाते एवरी नाइट इन माई ड्रीम्स तो ये गाने सुर में है पर सुर में नहीं है समझे सो यू हैव टू कैच द स्टाइल ऑफ दैट सॉन्ग तो अगर आप जो लैंग्वेज गा रहे हैं प्रेजेंट कर रहे हैं आपको उस लैंग्वेज का सुर पकड़ना पड़ता है हर लैंग्वेज का जो गाना आप गाते हैं उसका जो अर्थ है वो आपको पता होता मैं पूछता हूँ हमेशा पूछता हूँ तभी आपका इमोशन आ सकता है ना तभी पता नहीं ऐसे मैं ही पूछता हूँ मैंने तो किसी देखा नहीं किसी को और पूछते हुए मतलब मैं ही पूछता हूँ बस मुझे मैंने पूछा कि कोई मेरे से पूछता है क्या कहते नहीं सर नोबडी आस्क द मीनिंग ऑफ द सॉन्ग दे जस्ट सिंग इट सर सो आई सिंग मैं पूछता हूँ मुझे लगता है कि मैं उस गाने के साथ इंसाफ तो करूँ जो मैं गा रहा हूँ मान लीजिए गाना रोने वाला है और मैं हंस के कर रहा हूं तो क्या बात सोनू जी आपने फिल्म में भी एक्टिंग करी है जी तो आपका इरादा है आगे भी एक्टिंग करने का मैंने फिल्मों में बचपन में काम किया था 1980 से 83 तक पहले आई वाज चाइल्ड आर्टिस्ट इन मूवीज लाइक बेताब तकदीर कामचोर कृष्णा कृष्णा एक वो अनुभव रहा फिर मैंने जब टेलीविजन शुरू कर दिया वीडियोज शूट किए मेरे एक के बाद एक सब गाने जब मैं खुद उस पर फीचर होता था तो लोगों ने मुझे फिल्मों का ऑफर किया फिल्में मैंने की ढाई फिल्में की हैं लेकिन इन द सेंस क्या होता है कि वो एक अलग स्टडी है क्योंकि
कोई भी इंसान खराब फिल्म बनाना चाहता नहीं है, बन जाती हैं। अभी आमिर खान जैसे समझदार इंसान जिसको मैं बहुत प्यार करता हूँ, उसने भी तो अमिताभ बच्चन के साथ मिलकर ठग्स ऑफ हिंदुस्तानी बनाई ना। तो फिर एक अलग स्टडी है ये, इसमें जो चल गया, जो नहीं चला नहीं चला, इन द सेंस आपको बहुत ध्यान देना पड़ता है कि मैं कौन सी फिल्म कर रहा हूँ, इसकी इसकी मार्केटिंग क्या होने वाली है, इसकी कहानी क्या होगी। सो जब मैं एक काम में इतना घुसा हुआ हूँ, गाना, गाने के ही कितने पहलू हैं जो मैं करता हूँ, आई डू टेलीविजन, आई जस्ट मतलब नॉट इतने टाइम के बाद मैं होस्टिंग भी अभी भी कर रहा होता हूँ, मैं आई डू मिर्ची म्यूजिक अवार्ड करता हूँ। कल मैंने लता जी का जो कॉन्सर्ट का जो लता जी क्विट पे ट्रिब्यूट था स्टार प्लस का, आई डोंट नो हाउ मेनी ऑफ यू सॉ इट, यस्टरडे वाज द फर्स्ट एपिसोड, आई डिडंट सी इट मायसेल्फ बिकॉज़ आई वाज ट्रैवलिंग टू दिल्ली। सो मैं वो भी कर रहा होता हूँ, फिर मेरे रिकॉर्डिंग्स, फिर कॉन्सर्ट्स। हाउ कैन यू वन लाइफ, हाउ कैन यू गिव टू मेनी, आई हैव गिवन म्यूजिक ऑल्सो, आई प्रोग्राम माई सॉन्ग्स व्हेन आई हैव टू। सो नहीं कर सकते आप एक जिंदगी में, आप अगर एक काम को करना है तो आपने सब, मैंने मज़ा सबको ले लिया है, बट अगर किसी काम में घुसना है तो वो, फिर वो गाना ही हो पाएगा। हाँ, तो आपका डेडिकेशन ऑफ कोर्स म्यूजिक, अगर मैं गा नहीं पाता तो मैं जरूर एक्टिंग करता, क्योंकि मेरे ख्याल से मैं एक्टिंग भी अच्छी करता हूँ, लोग मुझे बोलते हैं सब करने के लिए। तो मुझे इनफैक्ट मेरी शॉर्ट फिल्म मैंने की थी एक स्पॉटलेस, उसके लिए मुझे बेस्ट एक्टर का फिल्म फेस्टिवल में गोवा फेस्टिवल में अवार्ड भी मिला था मुझे, आई गॉट एन अवार्ड फॉर दैट। सो अगर मैं, मेरे हार्ट एंड सोल वहाँ होता तो मैं वो भी करता। मुझे बचपन में पढ़ाई का बहुत शौक था, तो मैं अगर मुझे मौका मिलता तो मैं ज़रूर, आई एम श्योर आई वुड हैव डन वेरी गुड एकेडमिकली, आई वुड हैव बीन सम आईएफएस ऑफिसर समवेयर, बिकॉज मुझे बहुत जी के हुआ था, लेकिन गाना आ गया। फिर हम लोग को आप कैसे मिलते अगर आप आईएफएस ऑफिसर मिल जाते? हो सकता है हाँ, मैं आपके मेम्बर होता। डेस्टिनी होती है, डेस्टिनी। हाँ, सोनू जी, आपने कई, आपने अभी लता मंगेशकर जी के बारे में बताया कि आप डेडिकेट कर रहे हैं उनके लिए कुछ, नहीं एक ट्रिब्यूट हो रहा है, सारे बहुत सारे सिंगर्स कर रहे हैं। आपने माइकल जैक्सन के लिए भी किया था? जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ। और मोहम्मद रफ़ी जी के लिए भी किया, रफ़ी साहब का तो हाँ। और अब आप लता जी के लिए भी कर रहे हैं? मैं सोचता हूँ कि मेरा कौन करेगा, सबके ट्रिब्यूट मैं कर चुका हूँ, कितने लोगों को ट्रिब्यूट दे चुका हूँ, भीमसेन जोशी से लेकर, मैं जब मैं जाऊँगा तो मेरा ट्रिब्यूट कौन कर रहा होगा, बिकॉज मैंने इतने तरह गाने गाए, सो आई डोंट नो मेरा ट्रिब्यूट कौन करेगा। हम लोग किसी को ट्रेन करवाएं फ्लो में। देखते हैं। आपको कौन इंस्पायर करता है ये सब ट्रिब्यूट करने के लिए, बिकॉज आप ही का सुना है मैंने ये। मैं नहीं कर, मुझे लोग, आई थिंक पीपल एक्सपेक्ट मी बिकॉज आई थिंक दे फील दैट आई वुड बी एबल टू गिव अ, सी एक होता है टेक्निकल गाने गाना, जैसे मैंने कल जो फर्स्ट एपिसोड था अंकल लता जी का, उसमें मैंने उनकी एक, एक्चुअली मैंने इसमें 9 गाने गाने, तो 7 गाने तो मैं शूट कर चुका हूँ, मतलब हमने जो शूट किया ऑलरेडी, 2 गाने मुझे 5 तारीख को करने शूट, सब टेढ़े टेढ़े गाने लता जी के, एंड आई एम अ मेल सिंगर, बट दे हैव दिस ट्रस्ट इन मी दैट आई विल बी एबल टू सिंग हर सॉन्ग्स, द फीमेल सॉन्ग्स, नॉट ऑकवर्डली। तो वो विश्वास है, आर डी ब्रह्मन की ट्रिब्यूट हो या राजेश खन्ना की ट्रिब्यूट हो या किसी साल में जो लोग मरते हैं उनकी ट्रिब्यूट मैं एक्सेप्ट करता हूँ, आई डू इट फॉर एक, आई थिंक एक तो टेक्निकल ट्रिब्यूट, एक होता है दिल से, मैं बहुत दिल से करता हूँ, जब मैं किसी को ट्रिब्यूट देता हूँ तो मैं सिर्फ गाने से ट्रिब्यूट नहीं करता, मैं एक्चुअली उनकी आत्मा को देख के उनकी प्रार्थना करता हूँ, सो आई थिंक वो पहुँच जाती है प्रार्थना। आई फील दैट लाइफ लेड इंटरनली is very important than just superficially doing something to, for the sake of it. Music itself is a meditation, Sonuji. So acha, koi samjhe to, koi samjhe to. Any art form for that yeah, matter. Bilkul, music, samjhe to, achhi baat. So, bilkul, bilkul. Meri beti bahut acha dance karti hai. Aur wo basically connect, wo dance karti hai, to she doesn't bother ki dekhne wala kaun hai. She connects. तो सेम थिंग आप जो म्यूजिक करते हो, यू आल्सो कनेक्ट आई थिंक। ये तो आप सभी जानते होंगे, मैं भी, गॉड लाइज इन डिटेलिंग। तो जब आप कोई भी काम कर रहे हो, चाहे आप, मेरा ये मानना है, आप खेल खेल रहे हो या कोई किताब लिख रहे हो, या जब आप उसके फाइनर न्यूएंसेस में जाते हैं, जब आप डिटेलिंग पे जाते हैं, आपको वहाँ भगवान बैठा हुआ मिलता है। तो ये आई एग्री विद यू। थैंक यू मैम। ओके, तो 2-3 पॉइंट्स। एक तो आपने थग्स ऑफ हिंदुस्तान का रेफरेंस दिया, आई वांट टू आस्क यू, अभी इंडस्ट्री के अंदर फॉर द फर्स्ट टाइम वी आर सीइंग के सदन सुपरस्टार्स
उनकी फिल्में पहली बार नॉर्थ में ब्लॉकबस्टर हो रही हैं एंड यू हैव बीन अ वेटरन इन द इंडस्ट्री. डू यू थिंक दैट देयर इज एनी पर्टिकुलर रीजन अबाउट इट कि केजीएफ आती है 300 करोड़, आरआरआर आती है वेरी बिग हिट, बहुत सारी मूवीज जो साउथ से आ रही हैं पहली बार नॉर्दर्न ऑडियंस इज प्रेफरिंग द सदर्न स्टार्स. कभी नहीं देखा हमने पहले, मतलब स्टार्स आए हैं जरूर, रजनी सर, देन यू नो कमल सर, एवरीबडी वॉज देयर, इवन चिरंजीवी इन आवर टाइम, बट ऐसा फिनोमिनल क्रेज हमने कभी नहीं देखा जहाँ पे मुंबई फिल्म इंडस्ट्री की मूवीज नहीं चल रही हैं और साउथ फिल्म इंडस्ट्री का क्रेज ही अलग है नॉर्थ में. हाँ तो मतलब तो ये लैंग्वेज बैरियर एक तरीके से बहुत जो था हमारा नॉर्थ साउथ का, ये पहली बार इस तरीके से क्रॉस हुआ है कि सदर्न स्टार्स को यहाँ पे एक्सेप्ट ही नहीं किया गया, उनको हेल कर रहे हैं. ये बात का जिक्र करना ही अपने आप में एंटी नेशनल चीज है. हम ये हैरान क्यों हो रहे हैं, हम ये इस बात का मुद्दा क्यों बना रहे हैं कि लैंग्वेज बैरियर ब्रेक हो गया, या अरे साउथ इंडिया हो या नॉर्थ इंडिया हो या ईस्ट इंडिया हो या वेस्ट इंडिया हो, इट्स अ पार्ट ऑफ इंडिया एंड अ गुड मूवी मेड एनीवेयर इन द वर्ल्ड एनीवेयर इन इंडिया शुड बी एक्नॉलेज्ड विदाउट बीइंग सरप्राइज्ड एट इट. व्हाई आर वी सरप्राइज्ड? इसमें हैरानी क्या पता है साउथ के लोग यहाँ पे कैसे आ गए, सबके क्वेश्चन में ही अपने आप में एक एक आई वुड से इट्स थोड़ा नार्सिसिज्म है इस क्वेश्चन में. इसमें इस क्वेश्चन में घमंड है कि यू नो हम नॉर्थ इंडियंस जो थे थोड़े सुपीरियर थे तो अभी साउथ वाले भी हमारे यहाँ पे आ गए यार. ये इसमें ये सोच है, ये क्वेश्चन ही मैं आंसर नहीं करना चाहूँगा. मुझे लगता है कि ये क्वेश्चन ही ये डिस्कशन ही रॉन्ग है. आपकी क्वेश्चन भी बोल रहा हूँ मैं, ये डिस्कशन रॉन्ग है. कैसे मैं बोलूँ? अब मैं नहीं गाता कि साउथ में गाने, मैं इतना साउथ में गाने गाता हूँ, कनाडा में मैंने कम से कम 1500 गाने गा दिए होंगे अभी तक. कोई तो कोई वहाँ से नहीं पूछता कि नॉर्थ के लोग यहाँ पर आ रहे हैं ऐसा. सो ये क्वेश्चन ही रॉन्ग है और इस तरह के क्वेश्चंस का कोई डिस्कशन करने से हमारे जो जो हमारे यूनिटी एंड डाइवर्सिटी है ये उस पर प्रश्न चिन्ह है. तो इसी बात पे दूसरा जो हिंदी एज अ नेशनल लैंग्वेज का एक, आप जैसे खुद इतनी 32 भाषाओं में गा चुके हैं और यहाँ पर अब बात हो रही है भाई, अजय देवगन ने ट्वीट कर दिया, किसी ने बोल दिया, एक बवाल मच गया कि भाई हिंदी नेशनल लैंग्वेज. तो बहुत सारे लोगों ने बोला कि नहीं, जैसे आप बता रहे हैं कि बहुत सारी भाषाएं हैं इस देश में. देखिए पहली बात तो ये है कि मुझे नहीं लगता कि कहीं भी कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा है कि भारत की राष्ट्रभाषा हिंदी है. मुझे जहाँ तक नॉलेज है, जहाँ तक मैंने लोगों से एक्सपर्ट से पूछा है, नोवेयर इट्स रिटन हिंदी इज़ द मोस्ट स्पोकन लैंग्वेज. आई अंडरस्टैंड दैट. हैविंग सेड दैट, आर वी अवेयर दैट तमिल इज़ द वर्ल्ड्स ओल्डेस्ट लैंग्वेज? देयर इज़ अ डिबेट बिटवीन संस्कृत एंड तमिल. पीपल से तमिल इज द ओल्डेस्ट लैंग्वेज इन द एंटायर वर्ल्ड. अभी तुम्हारे बाकी देशों से पंगे कम है जो तुम अपने देश में पंगे खड़े करो? क्यों कर रहे हैं ये, क्यों डिस्कशन हो रहा है यार? तुम्हारे आसपास पड़ोसी देखो और तुम अपने घर में शुरू दुश्मन खड़े कर रहे हो बोल के कि तुम तमिलियन हो, तुम हिंदी बोलो तुम. अबे क्यों बोलेंगे वो यार, क्यों बोलेंगे? जिसको जो बोलना है वो बोलेंगे. तुम क्यों किसी पीछे पीछे पड़े हो कि इस देश में एक भाषा बोलनी चाहिए? छोड़ो यार, What is this? Just let them chill. पंजाबी पंजाबी बोले, तमिलियन तमिलियन बोले, अगर इंग्लिश वो कंफर्टेबल है तो बोलो तो इंग्लिश में यार. तुम भी तो इंग्लिश में बोलते हो, मतलब हमारे कोर्ट्स की जजमेंट इंग्लिश में होती है. क्या बात कर रहे हैं हम लोग इंग्लिश में नहीं, हमको हिंदी बोलना चाहिए. सारे सब कुछ सारे हम फ्लाइट्स में जाते हैं, जो एयर होस्टेस आती बेचारी वो हमसे पूछे सर व्हाट यू वांट टू ईट, तो मैं बोलता हूँ जी मुझे वेज करें. व्हाट यू वांट इन नॉन वेज? व्हाट यू वांट इन वेज? वो मुझसे हिंदी में बात ही नहीं करती. मैं हिंदी में बात करना चाहता हूँ और आप बोल रहे कि आप हिंदी आपको जब जगह नहीं है. ये बात ही रॉन्ग है. अपने देश में इस तरह से लोगों पे कुछ थोपना या कहना कि हम सुपीरियर हैं, हमारी भाषा को तुम याद करो, कैसे याद करेंगे वो यार? दे आर नॉट प्रोफिशिएंट इन हिंदी, दे आर मोर कम्फर्टेबल इन इंग्लिश. और इंग्लिश भी हमारी पराई भाषा कहाँ है? इंग्लिश हैज़ बिकम अ पार्ट ऑफ अ लैंग्वेज. यू हैव टू एक्सेप्ट द फैक्ट दैट इंग्लिश हैज़ नाउ बिकम अ पार्ट ऑफ अ कल्चर ऑफ अ सोसाइटी. And let's not divide people further in this country. बहुत झमेले already चल रहे हैं. एक और झमेला नहीं करना चाहिए लोगों को. अच्छा आपने culture और society की बात करी. Let me take you back to the Saregama days. पहला show ऐसा था जिसने platform दिया young singers को. Plus आप लोगों ने जो गायकी पे एक you know एक आपने एक focus डाला गायकी के ऊपर कि भाई शास्त्रीय संगीत क्या है. एक तो you had all the legends, all the pundits and you know matlab it was a galaxy. I know matlab sochiye mera kitna saubhagya hoga Sushant. What ek Delhi se aaya hua ladka 18 saal ki umar mein Delhi se Bombay aur 21 saal ki umar mein ek aisa show host kar raha hai jahan pe
उसके फादर और मदर के जो जब कभी उन्होंने कल्पना भी नहीं की होगी वो लोग मेरे शो में आ रहे हैं, नौशाद साहब, अनिल विश्वास जी, राजकुमारी जी, पंडित राम नारायण जी, रविशंकर जी, जाकिर हुसैन, शिव कुमार शर्मा जी, हरि प्रकाश चौरसिया, अनूप जलोटा, पंकज, दुनिया भर का, मतलब मैं नाम एक एक टाइम, कल्याण जी भाई, आनंद जी भाई, खयाम साहब, मतलब मेरे मेरे घर पे जैसे मैं जैसे किसी का छोटा सा घर होता है और सडनली उसके घर में उसके आइकॉन्स, उसके गुरु सब आने, मेरे घर में ये लोग आ रहे, मैं बजाय इनसे कभी, मतलब सौभाग्य कितना होगा मेरा। दैट इज़ वाई ऑलवेज मैं बहुत सर झुका के चलता हूँ, क्योंकि जो ज़िंदगी भगवान ने मुझे दी है ना वो किसी को मिलती नहीं है। सो मैं बहुत इस तरीके से एवरी डे आई वेक अप विद ग्रैटिट्यूड भी, कि जैसे आप ये कह रहे हैं, वाकई में सोचिए आप एक 21 साल की लड़की के शो में कौन कौन आ रहा है, मतलब जिनको हमने कभी सोचने की कल्पना भी नहीं की थी। अनिल विश्वास जी मुझे गाना गवा रहे हैं, वो जो लता जी को गाना सिखा रहे थे, लता जी का मेरे पास में जब हम बात करते थे, मेरे पास उनका रिकॉर्डेड भी है, तो वो कहती थी कि मुझे अनिल विश्वास जी ने सिखाया कि माइक्रोफोन में जब फ भ थ बोलते हैं तो फ भ थ बोलते हैं, जो हम अब करते हैं, तो ये अनिल विश्वास जी ने लता जी को सिखाया था। वो आदमी मेरे शो पे आके मुझे गाना गवा रहा है, और वो मतलब सब आओ सोनू बेटा खाना खाते हैं, ये वो क्या कर्म किए होंगे हम। तो मैं वही बोल रहा था कि अब शास्त्रीय संगीत हमारी रूट्स जो हैं, एंड यू नो दिस गुरु शिष्य परंपरा, आर वी लूजिंग दैट, या आपको लगता है कि अभी भी गुरुज आर देयर, अच्छी विद्या मिल रही है? देखिए सब थिंग्स, द वर्ल्ड इज नेवर गोइंग टू बी द सेम, वर्ल्ड इज ऑलवेज गोइंग टू कीप चेंजिंग, सो वी हैव टू लर्न टू एक्सेप्ट the changes in the world and adapt ourselves according to the changes. There are teachers today who are teaching. I mean, I found Ustad Ghulam Mustafa Khan Sahab in 1996. When I saw him for the first time in Saregama, I felt ki inse main kuch seekhna chahunga. To maine unko kaha, unke paas main gaya, papa ko bataya bhi nahi maine, kyunki mujhe bachpan mein seekhne ka mauka nahi mil paya. And I always feel seekhna zaruri hai. Ye mere maa baap ne thodi galti kar di mere jeevan mein. Main samajhta hu ki unhone shayad unko लगा होगा कि बहुत तेज़ है, अपने अभी कर रहा है, क्योंकि मैं खुद ही आई टू फिगर आउट थिंग्स माई सेल्फ, कुछ मशीन ख़राब होगी तो मैं ठीक कर दूंगा, कुछ हारमोनियम पड़ी है तो सीख लूँगा, पर प्रकशन नहीं है तो मैं यहीं से ऐसे चालू गया था प्रकशन, तो आई टू फिगर आउट थिंग्स माई सेल्फ। माई फादर एंड मदर आई थिंक दे कुड ओवर कॉन्फिडेंट की सीख, बट आई नो आई वुड हैव बीन अ बेटर सिंगर, आई वुड हैव बीन सो मच, इट लाइफ वुड हैव बीन सो मच ईजियर फॉर मी इफ आई हैड लर्नड क्लासिकल in my earlier ages. So I always tell people, if you get an opportunity, please learn. There is no shortcut to learning. Aapka, aapse umar mein koi bada hai, jaise main zindagi itni jee chuka hoon, to main jab mere bete ko ya kisi aur se jab main baat karta hoon, to main unko meri learning ko short mein bata deta hoon. Ki dekh, ye main dekha, itni cheez ko main tujhe itna bata raha hoon. Samandar ko kuch main karna, samandar ko main utna bata deta hoon. To waise hi, ek teacher aapko ट्रिक्स बता रहे थे चीज़ें, रियाज करने के तरीके हैं, प्रोजेक्शन के तरीके हैं, और एक अच्छा अच्छी फीलिंग आती है। आप अपने किसी बड़े के साथ में बैठे हुए हैं, आप देखते हैं कि यार ये भगवान ने हमको एक टीचर भेजा है, यू गेट यू बिकम हम्बल, तो ये सीखना ज़रूरी है और सिखा रहे हैं, ऐसी बात नहीं है। सुरेश वाडकर जी के स्कूल में सब चल रहा है, ऐसे कई लोग, हरिप्रसाद चौरसिया जी के भी स्कूल में फ्लूट सिखा रहे होते हैं, ऐसे कई लोग हैं जो सिखा रहे हैं। एंड हमारी RTM एकेडमी है, जो हम लोग डिजिटली म्यूजिक सिखा रहे लोगों को, कितने स्टूडेंट्स हैं वहाँ पे, हम गिटार से लेकर वोकल से लेकर कर्नाटिक क्लासिकल से लेकर पियानो ड्रम सब सिखा रहे हैं। सो वी देयर इज़ अ लॉट ऑफ इन आर टाइम्स परहैप्स इट वाज नॉट इतनी इजीली अवेलेबल नहीं था, अब तो बहुत है। Let me take you back to the legends. You know, I asked Asha Bhosle once, Asha ji, कि आशा जी आपके सिंगर्स की अगर बात करें, लेजेंडरी सिंगर्स, तो मैं थोड़ी लिस्ट दे रहा था उनको, उन्होंने मेरे को रोक दिया, नहीं नहीं सिर्फ चार हैं, आशा भोसले, लता मंगेशकर, मोहम्मद रफ़ी, किशोर कुमार, बाकी नाम मत लेना। तो ऑब्वियसली आशा जी से था, तो मैं चुप हो गया उस टाइम पर। आई वॉन्ट नो फ्रॉम यू, दीज फोर, इनका जो इन्फ्लुएंस रहा है या इनकी जो लेगेसी है, वी जस्ट लॉस्ट लता जी अनफॉर्चुनेटली, बट आई मीन इतने लंबे टाइम तक इतने सारे सुपरहिट्स गाना, एक तरीके से इंडियन फिल्म इंडस्ट्री में जो उनका योगदान है, मैं मानता हूँ एक्टर्स से भी बहुत ज़्यादा, बिकॉज फिल्म चले ना चले, गाने तो हमारे अभी तक हम याद रखते हैं और सुनते हैं। आशा जी ने कहा, जी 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 बिल्कुल कहा, मैं कहूँ तो ठीक है, मेरे हिसाब से ये चार बहुत महान हैं, लता जी,
रफ़ी साहब, आशा जी, किशोर कुमार जी और मुकेश जी और हेमंत कुमार जी और तलत महमूद जी और मन्ना डे साहब और गीता दत्त जी और शमशाद बेगम जी, सब दूर जहाँ जी, ये सब ये हमारे आदर्श हैं, हमारे टीचर्स हैं, हमारे गुरु हैं, इनसे हमने बहुत सीखा है, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो आशा जी इज राइट इन सेइंग दैट दीस फोर ऑब्वियसली वर द स्टॉलवर्ड्स टाइप रहे, बहुत सीखा है इनसे और अपने आप में इनका बड़ा होना इसलिए ज़्यादा बड़ी बात है और इसलिए इनको हम बड़ा कहते हैं क्योंकि उस ज़माने में जो टेक्नोलॉजी थी म्यूज़िक की वो इतनी प्रचुर नहीं थी जितनी अब है कि आप रिकॉर्ड कर लेंगे। अगर आप गाना गा रहे हैं हर घड़ी बदल रही है रूप जिंदगी, आप इतना भी गंदा गा देंगे तो आपको हर घड़ी बदल रही है रूप जिंदगी आपको सुर मिला सकते हैं। तो अब तो ये है कि आप नॉन सिंगर होके भी कह सकते हैं कि यू नो मैंने गाना गा रखा है, लेकिन उस ज़माने में जो गाने बड़े लोगों ने गा रखे हैं बहुत बहुत मुश्किल काम है, बहुत मुश्किल काम है। तो अनडाउटेडली ये लोग बहुत बड़े थे, बहुत रियाजी, सही, वेरी वेल गाइडेड, ऑल्सो परहैप्स दे देमसेल्व्स इंस्पायर्ड ईच अदर बिकॉज दे न्यू दैट दे हैव टू एनकाउंटर एक बदमाश, एक और बदमाश से मिलने वाला है। मालूम है किसी को कि यहाँ एक लता मंगेशकर गाने वाली सुबह, तो रफ़ी साहब को भी फुल रियाज करके आना पड़ेगा और लता भाई की बहन आशा भोसले, मेरी दीदी ने इतना अच्छा गाया तो मेरे को भी अच्छा करना। तो दे यू गेट इंस्पायर्ड व्हेन यू हैव अ वेरी टफ कंपेटिटर इन फ्रंट ऑफ यू। सो आई थिंक नोबडी हैज थॉट ऑफ इट बट आई पर्सनली फील दे बोथ फेड ऑन ईच अदर्स टैलेंट, फेड ऑन ईच अदर, तो दे क्रॉस फेड ऑन ईच अदर्स ग्रेटनेस। सो उस समय माहौल ही ऐसा था कि लाइव गाना पड़ेगा, तो अगर एक गाने में एक माइक्रोफोन में एक तरफ रफ़ी साहब हैं और एक तरफ आशा भोसले हैं या एक तरफ किशोर कुमार जी हैं, मुकेश जी हैं, अगर मान लीजिए एक सिंगर गलती करता रहे तो वो जो सिंगर अच्छा गा रही है वो क्या सोचेगी और वो गाना फिर दोबारा कभी होगा भी नहीं। एवरीबडी हैड दिस रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ सिंगिंग अ सॉन्ग इन वन टेक, चाहे गाना कोई भी हो, तो वो मुश्किल काम था, इसलिए दे वर ग्रेट्स अनडाउटेडली। यू स्पोक अबाउट ग्रेटनेस, आई एम जस्ट गोना गिव इट टू यू मैम, बट बिकॉज माई फेवरेट सिंगर ऑफ ऑल टाइम इज मोहम्मद रफ़ी साहब, मेरे को लगता है कि उनको तो मतलब क्या उनकी आवाज़ सुन के ही मंत्रमुग्ध, और आपके भी फेवरेट यू नो आपके भी एक तरीके से गुरु मोहम्मद रफ़ी साहब ही रहे। एक कोई गाना अगर चार लाइन सुन सकते हैं उनकी ट्रिब्यूट में। मैं एक गाना हमेशा स्टेज स्कूल में गाता था गाना हमेशा, और वो गाना है तेरे मेरे सपने अब एक रंग है, हो जहाँ भी ले जाए राहे हम संग हैं, हो तेरे मेरे सपने अब एक रंग है। Round of applause. I think this was the deadliest combination, Dev sahab with Rafi sahab. What songs they had. मैं जिंदगी का साथ निभाता चला गया, जी जी। Then हम बेखुदी में तुमको पुकारे चले गए, दिन ढल जाए है रात ना जाए, नवकेतन फिल्म्स हैड सम ऑफ द बेस्ट म्यूजिक एवर, उससे पहले भी, लेकिन किशोर दा का भी अगर एक गाना, बिकॉज यू नो आई लव किशोर दा ऑल्सो एंड आई एम श्योर के वो भी आपके गुरु रहे। इंतहा हो गई इंतजार की, कैन वी डू दैट, बिकॉज आई वांट टू हियर दैट सॉन्ग इन योर टोन। इंतहा हो गई इंतजार की, आई ना कुछ खबर मेरे यार की, ये हमें है यकीन बेवफा वो नहीं, फिर वजह क्या हुई इंतजार की। वाओ, एंड यू नो जस्ट बिफोर आई गिव इट बैक टू जयंती जी, मैंने अभी जब सेशन करने वाला था बड़े लोगों से पूछा, पीपल केम टू नो कि भाई अच्छा सोनू भाई से मिल रहे हैं तो ये गाना बोल दीजिए, दे वर सच डिफरेंट सॉन्ग्स आई कांट टेल यू, मतलब कोई बोल रहा है भाई कुछ तो मैंने सुने भी नहीं थे और इतने अमेजिंग सॉन्ग्स हैं वो, जैसे एक छम छम करके गाना है स्ट्राइकर का, चम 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 वो बोल रहे थे वो सुना मैंने, फिर एक सपना जहां बड़ा अमेजिंग गाना है, एक चमन बहार का गाना है, दैट वाज अमेजिंग, या मतलब ये मेरे को अपने ऑफिस से टीम से
sisters say, unse gaane mil rahe hain. Nice, you have good people around you. Yeah, yeah. Samajh acche. Unhone bola bhai, ye literally, literally, aapko jinhone suggest kiya hai, bahut chunke gaane bole. Amazing gaane. To ek in mein se koi, because one Sonu Nigam song. Satna jaga leta main thoda sa, kyunki wo gaane ke baaki ke words bhi nahi aate mujhe thoda pata. Satna jahan dastak na de, चौखट थी वो आंखें मेरी, बातों से थी तादाद में, खामोशियां ज्यादा मेरी. जब से पड़े तेरे कदम, चलने लगी दुनिया मेरी, मेरे दिल में जगह खुदा की खाली थी. देखा वहां पे आज तेरा चेहरा है, मैं भटकता हुआ सा एक बादल हूँ, जो तेरे आसमां पे आके ठहरा है. एक बार ताली, मैं तो खड़े होकर ताली बजाऊंगा इसके लिए. अमेजिंग सर, अमेजिंग अमेजिंग. थैंक यू सोनू जी. आपने जिक्र किया था कि लता मंगेशकर जी के समय, मोहम्मद रफ़ी जी के समय, उन समय बहुत एक टेक में ही गाना रिकॉर्ड होता था. तो क्या टेक्नोलॉजी के कारण आपको लगता है कि लोगों का उतना मींस रियाज उतना नहीं है? लेकिन भी बिल्कुल फ़र्क पड़ता है. जब मैं बॉम्बे आया था तो मेरे दिमाग में तब उस समय इतना रिकॉर्डिंग टेक्निक आई नहीं थी. तो रिकॉर्डिंग रीटेक्स होते थे, लेकिन ऐसे कुछ स्टूडियोस थे जो जहाँ पे रीटेक की संभावना नहीं थी, मतलब महबूब स्टूडियो में वगैरह. तो जैसे गाने हैं, मैंने लक्ष्मीकांत प्यारेलाल जी का गाना गाया था एक, हालांकि वो गाना गोविंदा पे था और मस्ती वाला था, बट देन अगेन इट वाज लक्ष्मीकांत प्यारेलाल सॉन्ग. तो इस जनरेशन का अकेला मैं हूँ जिसने लक्ष्मीकांत प्यारेलाल के साथ में गाना गा रखा है, रविंद्र जैन के साथ गाना गा रखा है, उषा खन्ना जी के साथ काम पर रखा है, सलील चौधरी जी के साथ मैंने काम पर रखा है, मदन मोहन के साथ में काम कर रखा है. तो वो जब गाना गाया था, एलपी का गाना था, वो वन टेक गाया था. खिड़की खुले जरा जरा, पर्दा छरक गया, कमरा था दिल का खाली, कोई चुपके से आ गया तो हंगामा हो गया. तो हमारा रियाज वैसा था कि इनके साथ में हमको लाइव ही गाना है, तो उस वजह से मैं बच गया, क्योंकि उस समय का जो फोकस था लाइव गाने का. तो इसलिए अब जब मैं स्टेज पे गाता हूँ, लोग बोलते हैं स्टेज पे आप गाते हैं तो अच्छा गाते हैं, क्योंकि वो पहले का जो है कि गुफ अप नहीं करें. अब देखिए, इंसान है, भगवान थोड़ी है, तो गलतियां हो जाती है हर इंसान से, कहीं ना कहीं इंसान कभी कभी जाता ही है. बट आई मेक श्योर कि मैं अपना बेस्ट हमेशा दूँ, और मेरा बेस्ट बाकियों से कोशिश करूँ कि अच्छा ही रहे. सो जब मैं स्टेज पे गाता हूँ या मैं कभी अवार्ड फंक्शन में गाता हूँ, तो बाकी लोग लिप सिंक कर रहे होते हैं, मैं अकेला लाइव गाता हूँ. तो आई मेक इट अ पॉइंट दैट आई सिंग लाइव. उसकी देखा देखी अब बाकी ने भी लाइव गाना शुरू कर दिया, कि पता है सोनू निगम लाइव गाएगा तो फिर हमको भी थोड़ा लाइव गाना चाहिए. सो दे, इट ऑल डिपेंड्स कि आपके सामने इंस्पिरेशन कौन होता है. सो व्हेन यू हैव अ चैलेंज इन फ्रंट ऑफ यू, देन यू वर्क अकॉर्डिंगली फॉर दैट. उस हिसाब से क्वालिटी ऑफ सिंगर्स हैज गॉन डाउन? नहीं ऐसा नहीं. देखिए, भगवान आजकल तो इतने छोटे छोटे बच्चे गा रहे हैं. मैं बोलता हूँ, भगवान इतना बेवफा कैसे होगा कि एक टाइम पे ही अच्छे करेगा, बाद में अच्छा नहीं करेगा? ऐसा थोड़ी हो सकता है. भगवान है कोई तो हर जमाने में, हर दौर में अच्छे लोग, एवरेज लोग, क्रिमिनल माइंडेड पीपल, अच्छे कलाकार, एवरेज कलाकार, नॉन कलाकार, हर जमाने में ऐसे आते हैं. अच्छे पॉलिटिशियन, एवरेज पॉलिटिशियन, गंदे पॉलिटिशियन, समाज सेवक अच्छे वाले, झूठे समाज सेवक, हर दुनिया में, कायनात में ऐसा हमेशा द इक्विलिब्रियम ऑफ गुडनेस एंड एक्सपर्टीज एंड मीडियोक्रेसी इज द सेम. आज भी सिंगर्स बहुत अच्छा गाते हैं, जो मुझसे छोटे हैं बहुत अच्छा रियाज कर रहे हैं. द
तैयार आ रहे हैं. इनफैक्ट आई थिंक प्रोबेबली आर शो सारेगामा वाज वन ऑफ द रीजंस व्हाई दे वांटेड टू लर्न म्यूजिक, बिकॉज व्हेन दे वर ग्रोइंग अप दे सॉ सो मच गुड म्यूजिक हैपनिंग इन देयर चाइल्डहुड. सो हां, तो उससे वो इंस्पायर होंगे. Yes, definitely. So, in 95 में शुरू किया था सर, they must be really young. Some of them were born at that point. Some of them probably must have been 5-6 years. So, when you see so much goodness happening in front of you vocally, and if you're an artist, you get inspired to work harder. So, I feel today's singers are very, very good. Extraordinarily good. Thank you. All right, we are almost at the end of the session, but not before we get some audience questions also in. You have 5 minutes for audio questions. I will come to you. Just before the final thing on the film industry and music. So, you know, there was a generation which saw pop albums also come out. You also came out actually with albums. Ab wo albums to khatam hi ho gaye ekdam se. Matlab there are no albums as such. Jo commercial music hai, wo bhi film industry music hai. Like it's Hindi film industry music which has taken over. तो वो रिवाइवल कभी हो सकता है या इंडिजीनियस म्यूजिक इंडिपेंडेंट म्यूजिक हमारा आगे आ सकता है? नहीं सर, एक्चुअली अभी इंडिपेंडेंट म्यूजिक बहुत हो रहा है, बहुत ज़्यादा. फिल्मी म्यूजिक कम हो रहा है. इनफैक्ट मतलब जितना भी हमको अभी प्रपोजल्स आ रहे हैं, हालांकि मैंने अभी लाल सिंह चड्ढा में 2 गाने गाए हैं. एक गाना जो अभी सुन रहे हैं आप, जो वसूल लॉन्च हुआ है, उसका मतलब द सॉन्ग विल स्टार्ट विद दैट वर्जन एंड एंड विद माई वर्जन. सो वो भी है और एक और गाना भी उसमें है मेरा. सो फिल्मी गाने भी गा रहा हूँ, लेकिन इंडिपेंडेंट म्यूजिक का बहुत ऑफर है इस समय. एल्बम्स तो लोग खरीद नहीं रहे. कहाँ खरीदेंगे आप? कहाँ सीडी कहाँ मिलता है आपको? कसेट तो चलेगी, तो एल्बम लेगा कौन? सिंगल्स आर कमिंग आउट एंड लॉट्स ऑफ गुड म्यूजिक. काफ़ी इंडिपेंडेंट म्यूजिक की तो लाइन लगी पड़ी है. मतलब मैं देख रहा हूँ कि एवरी डे देर आर सम 500 सॉन्ग्स कमिंग आउट विच इन इंडिपेंडेंट म्यूजिक, विच इज अ गुड साइन. एंड आई एम होपिंग दैट पीपल आर विल टू जनरेट सम मनी आउट ऑफ इट, बिकॉज अनलेस यू मेक मनी आउट ऑफ योर इन्वेस्टमेंट इन सिंगल्स, यू वोंट वॉन्ट टू री डू इट और डू इट रिपीटेडली. सो आई एम थिंकिंग दैट पीपल आर अंडरस्टैंडिंग दिस बिजनेस मॉड्यूल नाउ. And in the future, independent music is going to get even more frequent. बहुत ज़्यादा होने वाला है, because मैं देख रहा हूँ बहुत ज़्यादा लोग independent music में कूद रहे हैं अभी. All right, we'll do quick audience questions and then we'll take a rapid fire with Sonu ji and then we'll end this. Yes, ma'am. One on the front. Yes, ma'am. You can use that mic. एक मिनट उनको एक काम करो आप. आई थिंक यू हैव टू प्रोबब्ली पिन पॉइंट देम क्लियरली. अच्छा, तो फिर इनको माइक दीजिए ना. सोनू जी, मेरा आपसे ये क्वेश्चन है. अभी आपने कहा कि सिंगर बहुत अच्छे हैं, आज के सिंगर बहुत अच्छे हैं. जी, हम भी मानते हैं आज के सिंगर बहुत अच्छे हैं. बट आप गानों के वर्डिंग्स के बारे में जैसे कहते हैं कि पहले के गाने इतने अच्छे होते थे, और आज की डेट में भी हम अंताक्षरी खेलें तो हमारी जहन में पुराने गाने ही आते हैं, नए गाने नहीं आते. तो इसके ऊपर आप क्या कहेंगे, जो आज के गानों के लिरिक्स हैं उसके ऊपर आपका क्या कहना है? आज के बच्चों के साथ में अंताक्षरी खेलेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि वो क्या गा रहा है. पर वो इसमें लिरिक्स में तो है, आज के लिरिक्स में उतना दर्द और मतलब मजा नहीं है. आई थिंक व्हाट शी इज ट्राइंग टू से इज कि थोड़ी क्वालिटी अगर आप देखें, क्योंकि पहले जैसे हमने बात करी थी कि प्रोसेस होता था भाई, आपको फिल्म की एक सिचुएशन के लिए गाना चाहिए, आपके पास म्यूजिक डायरेक्टर है, लिरिसिस्ट है, अब वो पूरा प्रोसेस कहीं पे नहीं. ऐसा नहीं है. अच्छे गाने आज भी बनते हैं. मैंने कुछ गाए हैं वो भी मैं जानता हूँ अच्छे हैं. अभी मुझ में कहीं बाकी थोड़ी सी है ज़िंदगी, इतना अच्छा लिखा हुआ है, कल होना हर घड़ी बदल रही है रूप जिंदगी. अच्छे मैंने कहा ना, भगवान के घर में कभी ऐसा बैलेंस नहीं, इम्बैलेंस नहीं हो सकता. ऑर्डिनरी गाने पहले भी बनते थे, मैं कई जानता हूँ, मैंने सुना हुआ है. मैं इट विल बी रॉन्ग ऑफ मी टू मैंशन दो सॉन्ग्स, बट बहुत ऑर्डिनरी लिरिक्स, बहुत ऑर्डिनरी कॉम्पोजिशन, और सिंगिंग भी बेमन से की हुई सिंगिंग है. तो ऑर्डिनरी काम तब भी होता था, अभी भी होता है, पर यू राइट, ऐसा है कि अब थोड़ा ज़्यादा जग जाहिर है, क्योंकि क्वांटिटी भी तो देखिए ना, क्वांटिटी ऑफ सॉन्ग्स कितने आ रहे हैं. आज तो बहुत गाने बन रहे हैं, आज हर किसी को ये छूट है कि वो अपने चैनल में अपने गाने डाल दें, है ना. फिल्मों में एक बात जो मैंने महसूस की है, जो आपके क्वेश्चन से रिलेटेड है, वो ये है कि इस समय पहले के ज़माने में क्या था, इंडिपेंडेंट ओरिजिनल प्रोड्यूसर्स डायरेक्टर्स होते थे. राज कपूर एक वन मैन, राज कपूर विल डिसाइड, सुभाष घई विल डिसाइड व्हाट सॉन्ग व्हाट सिंगर क्या वजह, एक आदमी. अब आगे कॉर्पोरेट में क्या होता है, आई एम नॉट सेइंग एनीथिंग अगेंस्ट कॉर्पोरेट, बट कॉर्पोरेट सिस्टम का एडवांटेजेस बहुत है कि पैसे बहुत आ गए. डिसएडवांटेज ये है उसमें कॉर्पोरेट में कि एक
कल का लड़का या कल की लड़की जिसने जिंदगी में सिर्फ फिल्म ही देखी होगी, फिल्म के बारे में कुछ नहीं पता, गाने के बारे में कुछ नहीं पता, गर्ल आई हैव सीन सो मेनी टाइम्स, अ रैंडम चिक सिटिंग देयर, अ रैंडम डूड सिटिंग देयर, यू नो आई डोंट लाइक दिस म्यूजिक मैन, आई थिंक इट्स नॉट वर्किंग फॉर मी या इट्स नॉट वर्किंग या क्या वर्क नहीं कर रहा बेटा, तेरे को क्या पता इस बारे में, बट वो कॉर्पोरेट का है, उसको ब्राउनी पॉइंट चाहिए, अपने उसकी सैलरी जस्टिफाई करनी है, आई डोंट थिंक यू नो इट्स द साइड द वर्ल्ड आर हेडिंग मी यार इट्स नॉट हेडिंग मी यार द वर्ल्ड आर हेडिंग मी, तो वो कॉर्पोरेट सिस्टम की वजह से जो आप कह रही हैं कि कभी कभी ऐसा होता है कि द पीपल हु रियली नो देयर जॉब, जैसे ए आर रहमान है, प्रीतम है, अजय अतुल है, ये वो ये अच्छे अच्छे कंपोजर्स हैं, बहुत अच्छे अच्छे सब लोग हैं जिनके साथ मैं काफ़ी काम कर चुका हूँ तो मैं जानता हूँ, वो अपने काम के मास्टर हैं, आप उनसे उनका एक्सपर्टीज लेंगे या उनको बताएंगे कि क्या करना है? अगर आर डी बर्मन को बताया जाता कि तुम ट्यून ऐसे बनाओ तो आर डी बर्मन बनता क्या? नहीं बनते ना। तो आज के इसमें दौर में जो आप कह रही हैं थोड़ा आपको लग रहा होगा, वो इसलिए लग रहा है कि रॉन्ग पीपल हु डू नॉट नो देयर जॉब और इंटरफेयरिंग इन स्क्रिप्ट्स, इन म्यूजिक, इन सिंगिंग, इन चॉइस ऑफ एक्टर्स, चॉइस ऑफ वॉइसेस, इनफैक्ट इवन मार्केटिंग ऑल्सो। तो मेरे हिसाब से जिसका काम जिसको अच्छा आता है उसको ही वो काम करने पे लोगों को भरोसा रखना चाहिए कि यार ये आदमी को, हाँ सजेस्ट कर सकते हैं, सजेस्ट करने वाली बात है कि इट्स बट टू टेक डिसीजन इन योर हैंड्स, वो जो मैंने देखा है वो ऐसा हो रहा है, शायद वही कारण है जो आप कह रही हैं कि आपको गानों की क्वालिटी में तो जो थोड़ा सा नरम लग रहा है इसलिए। मैम यस प्लीज गो अहेड। थैंक यू अगेन, थैंक यू फॉर कमिंग हियर। मैंने जैसे इन्होंने शुरू ही किया था कि आप मन से बोलते हैं, एक संत होता है मनसा वाचा कर्मणा, जिनका एक ही डायरेक्शन रहता है, वैसे ही मैं आपको भी देखती हूँ शुरू से, और आप एक मतलब अब प्रिविलेज्ड भी हैं, चोजन फ्यू हैं भगवान की तरफ से, एक अच्छे ह्यूमैनिटी, आप ट्रिब्यूट के लिए भी एक अपनी अपनी बात करी, कौन करेगा, मुझे लगता है अभी तो आपकी हाफ भी नहीं हुआ अगर आप जीवेम शरदा शतम नहीं, तो क्योंकि आपने ये बात कर दी तो मैं आपको कहता हूँ कि मैं तो बिल्कुल रेडी हूँ, कभी भी मैं सोचता हूँ कि नहीं, मैं सोचता हूँ एकदम खुशी से, इतना अच्छा मुझे दिया है भगवान ने, तो आई एम रियली अवेयर ऑफ द फैक्ट दैट आई कैन गो टू जीना चाहिए सर। मैं ये नहीं कह रहा कि मैं जीना नहीं चाहूँगा, आई वुड लव टू लिव लॉन्गर, बट आई एम रियली सेइंग दैट आई एम सो ओके टू इवन डाई टुडे, बिकॉज फॉर मी आई हैव लेड अ ब्यूटीफुल लाइफ एंड दैट्स व्हाट मेक्स माय लाइफ सो ब्यूटीफुल, बिकॉज मुझे मालूम है कि कल होना हो, इसलिए मैं वो इसलिए मैं कह रही थी तो एक ये कल होना हो मैं जरूर सुनना चाहूंगी। अच्छा तो आप वहीं पे आने वाली थी, देखिए मैंने पकड़ लिया आपकी, मैंने ही आपको वहां पे ले चला, संत है तो मैंने आपको वहां पे ले चला। प्लीज हर घड़ी बदल रही है रूप जिंदगी, छाव है कभी कभी है धूप जिंदगी, हर पल यहाँ जी भर जियो, जो है समा कल हो न हो। थैंक यू, लवली, यस मैम, ओवर देयर। सोनू जी थैंक यू, बहुत ही बढ़िया सेशन था, यू टेकन अस थ्रू सेवरल लेवल्स, और एक बात आपने कई बार दोहराई है और अभी भी फिर इनके सवाल पे आपने बोला कि यू फील यू आर वेरी ब्लेस्ड टू हैव हैड दिस लाइफ, सो आई वॉन्ट टू टॉक दैट हाउ इम्पोर्टेंट इज योर म्यूजिक इन गिविंग यू लेट्स से स्ट्रेस फ्री, जैसे नेगेटिव्स होते हैं, मीडियोकर लोग होते हैं, वो लोग पीछे खींचते हैं मटीरियल कंसिडरेशंस लाइफ में, उनको आप इग्नोर तो कर ही नहीं सकते, हावी हो जाते हैं आप पे, तब आपके संगीत ने आपको कितना सुकून दिया है, और आप हमसे क्या मैसेज देंगे कि संगीत हमको कैसे हेल्प कर सकता है? संगीत हेल्प नहीं कर सकता, आप ही अपनी मदद खुद कर सकते हैं, क्योंकि मैंने बहुत सारे संगीतज्ञों को बहुत विक्षिप्त अवस्था में देखा है दिमाग की, मैंने बहुत बड़े बड़े लोगों को बहुत छोटी छोटी बातें करते हुए देखा है, अभी भी एक बात अभी सुनी आपने जिस पे मैंने ऐसे किया था, तो मैंने सिर्फ संगीत से इंसान अच्छा नहीं हो सकता, या सिर्फ कि मैं तो म्यूजिशियन हूँ हम तो ईश्वर के नज़दीक है, ऐसा कुछ नहीं है, बहुत अच्छे अच्छे सिंगर्स को, बहुत अच्छे अच्छे कंपोजर्स को मैंने छोटी छोटी बातें करते हुए देखा है, इंसान को समझौता करना पड़ता है अपने आप से, इंसान को समझना पड़ता है कि ये दुनिया वो नहीं है जो मैंने सीखा कि ये कहानी कुछ और चल रही है, दिख कुछ और है,
جیسے ہم بولتے ہیں کامیاب انسان, کیا کامیابی کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ کیا کامیابی مطلب, اگر رولز رائس لے کر آئے گا تو سکسیسفل ہے یار بڑا آدمی, سوٹ پہن کے گھومتا ہے, کیا بیوی ہے اس کے پاس میں یار, اس کا ہسبینڈ دیکھو کتنا پیسے والا ہے, واو. دس از دا بیرومیٹر آف سکسیس ان دا ورلڈ. انٹرنلی پوچھ نا, بات تو کرو ان سے ایک بار, کیا ہے ان کے سکسیس کا. ایک مطلب میں نے اپنی اس میں دیکھا ہے کہ ہمارے انڈسٹری کا ایک بہت امیر آدمی ہے, میں ہنٹ نہیں دوں گا, اتنا امیر ہے اس کے پاس میں, اتنا پیسہ ہے کہ وہ لوگوں سے 700-700 روپے کاٹتا ہے. تو کیا ہے کہانی, کیا ہے امیر ہے یا نہیں ہے کہ بھکاری ہے؟ جب آپ کو یہ کلیئرٹی آ جائے لائف میں کہ کون سمجھدار ہے, کون دوست ہے, کون دشمن ہے, کون کامیاب ہے, تمہیں کیا بننا ہے. میں بننے کچھ اور آیا تھا, پھر میں ریلائز کیا کہ اگر میں یہی بنتا رہا تو میں کچھ نہیں بنوں گا. دین اٹس ٹائم ٹو ناؤ لک ایٹ دا ورلڈ, سی دا بلیسنگس, کس نے بنایا ہے, کیا ہے, کس نے یہ سب تمہیں کھڑا کیا. گانا تو کیوں گا پا رہا ہے, تیرا باپ کیوں بنا, تیری ماں کیوں بنی. دین یو ریلائز کتنی چیزیں آپ کے ہاتھ میں تھیں, اور اگر آپ کے ہاتھ میں آپ کا برتھ نہیں ہے, آپ کی ہائٹ کتنی ہونی ہے. لوگ بولتے ہیں آپ تو کتنا اچھا گانا گاتے ہیں, بڑی محنت کی ہوگی. نہیں, محنت تو میں نے بعد میں کی, گانا مجھے آتا تھا پہلے سے, گانا مجھے آتا تھا, یہ کس نے دیا مجھے گانا. When you realize these little nuances in life, then you become, ایک بار آپ کا سر جھک گیا, ایک بار سر جھک گیا آپ کا, بس آپ کی لائف سیٹل ہو گئی. This is what it is. We just have time for two more questions. Yeah, okay, okay, okay. Can I ask? I'll just come to you. Yes, ma'am. I'll give you the mic. بہت من سے بولتے ہیں, یو ہیو جسٹ امپریسڈ اٹ لاٹ بیکاز یو آر ویری ٹروتھفل اینڈ دیٹ شوز آپ سچے ہیں تبھی آپ پہنچے ہیں. یس میم. Hi Sonu, I interacted with you about 25 years back and it's really a pleasure to hear you again because the Sonu whom I knew then and now you haven't changed much. Really? I thought I would have changed. No. Probably. I said, mar gaya, aap bol rahi hai. So Sonu, my question to you is that which virtue of you would Sonu the family man like to see in his children? The present Sonu is what I want to see in my son, not the Sonu who came in 1991. My son is a very realized and very happy soul. I don't want to disturb his peace of mind even a little. Itna iota bhi nahi main karna chahta uske, main uske dimag mein ye dalte nahi to kuch banna hai, ye dekh hum itna mehnat karte the is umar, kya kar lega banke, kya kar lega banke, wo bhi kya ukhad le kisi ne, kya banke کیا اکھاڑ لیا آپ نے, پیسہ بہت کما کے فیمس ہو کے. کیوں میں کیوں نہ چاہوں کہ میرا بیٹا روز صبح, وہ ابھی تو تھوڑا ٹین ایجز میں آ گیا ہے, پر ابھی وہ ایسے اٹھتا ہے, ہائے چھوٹو ہاؤ آر یو سر. اب میں ایک بچے کو کیا, اس کو میں کیا آشیرواد دوں, خوش رہے یا کامیاب ہو. خوش رہنے کی بات میں چاہتا ہوں, وہ خوش رہے, کامیاب ہو جائے گا وہ, خوش رہے وہ. دس از واٹ آئی وانٹ مائی سن ٹو بی ہیپی. آپ کو میرے جواب Welcome, welcome. That's why we love him. I think round of applause. That's a very powerful message. We have only time for two more. So, and please keep your questions short, huh? Precise, to the point. Yes, ma'am. Go ahead. Insightful, insightful. But why don't you know ki jo rashtra hai aur yahan ki sanskriti, iske bare mein aapka kya vichar hai? Apne is rashtra ke bare mein aur apni sanskriti ke bare mein, sanatan sanskriti ke bare mein. Mera حالانکہ میں اس دشا میں جانا نہیں چاہتا, پر کیونکہ میں بتاتا ہوں, میری زیادہ سیریسلی مت لو, نہ دھرم کو, نہ راشٹر کو, نہ اپنے آپ کو, نہ اپنی فیملی کو, نہ اپنے شہر کو, نہ اپنے پرانت کو, کہ ہم نے بڑا اچھا سیکھا ہے, ہم نے یہ, ہمارا دھرم, ہمارا مذہب, اسی میں لوگ پھنستے ہیں. میرا کنٹری بیسٹ ہے, میرا ریلیجن بیسٹ ہے, کیا بیسٹ ہے, سب سے گرہن کرو. اچھی کچھ تم میں اچھا ہے, کچھ اس میں اچھا ہے, کچھ اس کی بات اچھی, کچھ تمہاری بات اچھی ہے, ملاؤ. کیا بولے, ہم کیوں ڈنکا بجاتے ہیں اپنی بات کا کہ ہمارا راشٹر بیسٹ ہے. میرا دیش ہندوستان ہے, میں سمجھتا ہوں, میں اس کو پیار کرتا ہوں. اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ اگر پاکستان سے کوئی صوفی آدمی آ کے تو میں بولوں گا تو میرا دشمن ہے. میرے دیش کا ریپسٹ میرا دیش واسی ہے, بلاتکاری ہے تو, میرے دیش میرا راشٹر کا ہے تو, میرے سناتن دھرمی ہے تو. یہ کیا بات ہے, کیا ہم دھرم سناتن دھرم, یہ میرا اسلام, میرا کرسچینٹی, میرا ہم اس میں کیوں پھنسے رہتے ہیں. ارے
लोगों को उनके फेस वैल्यू पे जज करो यार, उनको पसंद करो कि तुम अच्छे हो तो हम तुमको पसंद करते हैं, तुम्हारा तुम अच्छी बात बता रहे हो, चाहे तुम बुद्धिस्ट हो, चाहे तुम जैनिज्म, चाहे तुम इस्लाम के हो, चाहे वो उसकी बात समझो। मैं अपनी चीज़ पे घमंड क्यों करूँ? दुनिया में याद रखिएगा, दो ही ये दो चीज़ें हैं जिनकी वजह से दुनिया में सबसे बड़ा क्राइम हुआ है, एक पेट्रियोटिज्म और एक रिलीजन। ये दो, रिलीजन एंड पेट्रियोटिज्म, ये दो की वजह से दुनिया में जितने लोग मर रहे हैं वो यही दो मर रहे हैं। इस पर जाने नहीं चाहिए कभी भी। ऑलराइट, टाइम फॉर टू मोर। यस मैम, सॉरी, कहाँ है? ओके, सॉरी। एक्चुअली क्या हो रहा है कि हमको साउंड तो सब सबसे आपकी शक्ल, आई एम हियर बट वेयर? We all have one voice here. Okay, well, it's very, what intrigued me was that you said you're not the same person you were 18 years, you're one person. 30, sir. 30. And then you also mentioned, because I am a yogi, you also mentioned that you took to yoga in year 2004-2005. So maybe that was a turning point in your life. How did yoga help you change your attitude or gave you that internal insight, which is what we see today over the years after your first 18 years? So how much did yoga contribute to your turning a new leaf and seeing the real you which you are today? Wasn't a very overnight process, honestly. It happened, no, not with yoga also. I'm saying, when you want something, it comes to you. Kya hua? Acha, ठीक है, आप टेंशन मत लीजिए, इतना जल्दी नहीं है, मुझे कोई पता हो जाएगा। आप इंटरेस्टिंग बातें कर रहे हैं तो आई एम ओके, प्लीज डोंट फील प्रेशर, दैट्स व्हाई, इट्स अ डोंट वरी। मैं मुझे होगा तो मैं आपको चुपचाप बोल दूंगा, अभी चलते हैं। तो क्या हुआ कि 98 में जब मैं 25 साल का हुआ था तो मैं अमेरिकन टूर कर रहा था और मेरा बर्थडे था, 30 जुलाई को मेरा बर्थडे था। वी वर ट्रैवलिंग फ्रॉम मायामी टू Trinidad, port of Spain. I wanted to gift myself something. Nobody gifted me anything because sab hum travel kar rahe the, to maine socha main apne ko 3 kitabe gift karunga. Maine $10 ki 3 kitabe li Miami se. To lady ne meri kitabon ko chuki thi, you got a good taste in books, wow, I suggest you buy this book. I said no, don't say no, you will remember this book more than the 3 that you bought. This is the book that you need, baby. मैंने बोला अरे यार मेरे $10 हो जाएगा मेरा। लिसन टू मी यंग मैन, बाय दिस बुक। उस बुक का नाम था डोंट स्वेट द स्मॉल स्टफ एंड इट्स ऑल स्मॉल स्टफ। डोंट स्वेट द स्मॉल स्टफ एंड इट्स ऑल स्मॉल स्टफ, रिचर्ड कार्लसन की किताब थी वो। वो 3 घंटे जो मैंने फ्लाइट में बिताया वो किताब पढ़ी। जब मैं उतरा मायामी में तो वो नया सोनू था, वहां से स्टार्ट हुआ था। हाँ, उसमें क्या होता, हमें एक सत्संग इंसान क्यों करता है? आपको आसपास के लोग मिलते हैं अपने जैसे, कुछ आपको अच्छी बात है कि मैं ये करती हूँ भीरो, मैं ये सो आपको मिल, अपने दोस्तों से मिलती है, आपको बताते हैं यू नो आई हैव दिस, हल्दी का पानी पीती हूँ, आपको अच्छे लोग मिलते हैं ना। सत्संग ये होती है कि मुझे सुबह अच्छा अच्छा तुम्हें ये सूट करता है, ये तुम ये करो। तो हमारे फील्ड में सत्संग नहीं हो रहा था, मेरा सत्संग किताबों से हो रहा था। तो वो किताब जो मैंने पढ़ी ना, वो मैं ट्रिगर हो गया उससे। उसमें एक एक चैप्टर्स थे जो मुझे बड़े अच्छे लगे, फटाफट लंबी, इट वॉज नॉट अ बोरिंग लॉन्ग रीड, इट वॉज समथिंग विच आई न्यू कैरी। यार ये तो मुझे पता था, ओ ये तो मुझे पता था, ओ ये तो मुझे पता था, अच्छा। तो इट वॉज अ रिमाइंडर टू मैस मसल। उसके बाद मैंने किताबें ली, कॉन्वर्जेशन विद गॉड ली, फिर ऑटोबायोग्राफी ऑफ योगी ली। देन मेरी बहन जिनको जानते हैं, तो मेरी बहन की टीचर रूही जी थी, तो मेरी बहन ने कहा कि भाई तेरा ना कुछ चल रहा है, तो तू सीख योगा को, तू योगी है अंदर से। तो मैंने बोला हाँ ठीक है। तो मैंने शुरू किया रूही जी के साथ में, 45 मिनट्स फर्स्ट डे, 2-3 महीने के बाद में 2.5 घंटा 3 घंटा एवरी मॉर्निंग। उसके बाद एक दिन हम 6 घंटा, 3 बजे उठे, रूही जी कैसे हैं आप? हाँ सोनू जी करें योगा, आ जाइए। 3 से लेकर 9 बजे तक उनकी बेटी स्कूल जाके बाद हम लगे पड़े प्राणायाम ये वो। पागल हो गया था, एक्सट्रीमिस्ट आदमी है, मैं तो जो भी करूँगा तो हद के बाहर तक करूँगा। मैं भी इतना हो गया था कि आई बिकेम सो कम्प्लीटली, अंदर से तो मैं हो गया था, लेकिन आई रियलाइज दैट मेरा कर्म योग अभी ख़त्म नहीं हुआ है। तब तक मेरा कल होना ही नहीं, भी नहीं आया था गाना, तब तक इंडियन आइडल मेरी जिंदगी में नहीं आया था, तब तक अभी मुझ में कहीं नहीं आया था गाना। तो मेरा कर्म योग मुझे कह रहा था कि तुझे अभी बहुत कुछ करना है, तो तू बैलेंस रख,
घुस मत अभी इतना उसमें, क्योंकि देन यू बिकम सो अनएम्बिशियस, यू डोंट वांट टू डू एनीथिंग, यू जस्ट फील लाइक आह मैं तो सब लाइफ तो अच्छा चल रही है. तो आई रियलाइज मैंने जो कर लिया किसी कारण से मैंने किया है, इसका दोबारा वक्त आएगा, उसका वक्त दोबारा अभी आया हुआ है. अब मैं वापस से सूर्य नमस्कार और ये सब मैं प्राणायाम वगैरह कर रहा हूँ. बट क्या है कि मेरा ये मानना है कि अगर आप मन से आपका जो स्क्रीन है वो क्लियर है, आपको बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट नहीं होना पड़ता योगा में, रेकी में, हीलिंग में नहीं होना पड़ता. आप यहाँ बैठे हैं, मैं यहाँ पे भी सत्संग में हूँ, मेरा मन अभी भी मेडिटेट कर रहा है, मैं आपके साथ में बैठ के अपने आप से जुदा नहीं हूँ, मैं अपने आप अभी भी उसी जोन में हूँ. मैं आई एम इन द सेम मेडिटेटिव मोड एज आई वुड बी सिटिंग अलोन. सो आई फील आई हैव रीच्ड अ पॉइंट वेयर योगा हैज इनिशिएटेड मी इनटू इट, बट नाउ आई वो क्रचेज अब नहीं चाहिए, अब क्रचेज नहीं चाहिए अब ऐसा. I don't want the ladies to feel कि मेरी बात नहीं हो पाई इसलिए. Yes ma'am, yes. हाँ जी. Thank you so much for your talk. One like this. I'll come to you. Yes ma'am. Yeah. Thank you so much. We love Hindi movies and their songs and the Hindi long live the Hindi film industry. You know, in the past there was like Raj Kapoor was, Mukesh was always identified with Raj Kapoor songs. And I think later on, maybe Mohammed Rafi sang, but Kishore Kumar was always with Devanand. Do you feel you have any alignment with any actor? And one more thing, have you ever sung any Sindhi songs and did you enjoy singing? Oh, yes, of course, I've sung Sindhi song. Which one? Before lockdown, I sang it. Yes, I'm sorry, you're Sindhi. I sang Sindhi in two films, one in a private film. भी नहीं याद होगा मुझे. इनफैक्ट मैं फ़ोन नहीं लाया, मेरे फ़ोन पे था, कोई सुना जाता भाई एज अ प्रूफ. देखिए मैं सच कह रहा हूँ, मैं कसम खा के कहता हूँ, मैं जो भी सिंधी गाना मैंने गा रखा है. मैंने गाया, आई सॉन्ग अ लॉट फॉर गोविंदा जी, शाहरुख, सलमान के लिए बहुत गाए हैं, आमिर के लिए गाए हैं. बट हाँ मतलब ठीक है, सबके लिए गाया मैंने. गॉड इज़ बीन काइंड, जितेंद्र जी के लिए गाए हैं, अमिताभ जी के गाए हैं, सब. यस, एट द बैक ऑफ द. Difference do you find between Hollywood music and Bollywood? I mean, industry-wise, I find both the industries have a lot of talent, but somehow Hollywood is more commercially much bigger than what we are. So, what is? I mean, where do we lack? We lack in the language, English. Hindi to Japan mein ek gun sunega na? Of course, it's that. हिंदी लैंग्वेज के गाने जापानी थोड़ी सुनेगा. जापानी आदमी, चाइनीज आदमी, ताइवान का आदमी, रशिया का आदमी हिंदी गाने थोड़ी सुनेगा. बट इंग्लिश म्यूजिक इज हैज बेटर रीच. आप मुझे एक कोरियन गागा अभी गाके बताओ. चलो एग्जैक्टली दैट्स व्हाट आई एम सेइंग. यू डोंट योरसेल्फ टू कोरियन म्यूजिक, राइट? It's those young kids who listen to BTS. That doesn't make the entire country. India is not listening to BTS music. You see, commercially, because Hindi music is not reachable to other countries. Na, वो समझेंगे नहीं तो क्या सुनाएंगे? German थोड़ी सुनेंगे इंडिया. Sir, yes. हाँ जी. Sir, the mic, please switch. Sir, mic. Okay. Sonuji, you are very versatile. I really admire you for your depth in understanding music. I just want to know what is your opinion on the future of composition, original composition of music? Because what is the future and the trend? Because there are only 7 notes and 5 more notes, as you say. So what is going to be... Are we going to run out of permutations as somebody mathematically has predicted? Or is going to be dominated by the past lyrics and the compositions which are going to come in a different manner? ठीक है, मैं समझ समझ मैं समझ गया समझ वेट करो, कब खत्म होगा तो मैं बताऊंगा सर. आपके क्वेश्चन का उत्तर वहाँ पे अभी मुझे पूछा लिरिक्स के बारे में, आपने पूछा. हाँ, आपने पूछा. हाँ, तो मैं बात वही है, जब कोई पायोनियर्स आते हैं किसी फील्ड में, फिल्म म्यूजिक भी तो स्टार्ट हुआ है ना एक तरीके से. उसके पहले तो बंदिशें बनती थी, क्लासिकल म्यूजिक था, या कोठों में लोग गाते थे गाने वगैरह. तो म्यूजिक वॉज दैट काइंड ऑफ राज के राजा दरबारों में गा रहे हैं. बट वो गाने आँखों में क्या जी, दा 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 दा, ये गाने नहीं बनते थे पहले.
ये गाने आए हैं समझिए जब फिल्म इंडस्ट्री थोड़ी सी जवान हुई, आहिस्ता आहिस्ता तो हुआ। अब क्या है कि यू राइट, नोट्स लिमिटेड है, कॉम्बिनेशन जो होगा वो सब होते होते ये इसका इससे लिखोगे से होगा, खत्म कभी नहीं होगा। ऐसा नहीं होगा हम कभी डेडलॉक में, ऐसा नहीं होगा। देर विल ऑलवेज बी पॉसिबिलिटीज ऑफ एक्सटेंडिंग इट और थॉट भी इन्फिनिटी जो है, मैथमेटिकली भी इन्फिनिटी को हम समझ रहे हैं अभी, है ना, और वैसे ही थॉट में भी इन्फिनिटी है इन्फिनिटी। ऐसा कभी नहीं होगा कि हमने सारे भावनाएं हमने सारी भावनाओं को अभिव्यक्त कर दिया होगा, कोई ना कोई भावना नहीं निकली जरूर निकलेगी, कोई ना कोई सोच, कोई ना कोई उपज दिमाग में आएगी आपके। वैसे ही कॉम्पोजिशन द कॉम्बिनेशन ऑफ रिदम्स एंड एवरीथिंग, मैथमेटिकली आप कह सकते हैं कि कहीं ऐसे डेडलॉक आ सकता है, बट आएगा नहीं मेरे हिसाब से, कुछ ना कुछ नया निकल सकता है कॉम्बिनेशन। लेकिन अब जो गाने बनते हैं उसमें उनको थोड़ा ज़्यादा अध्ययन करना पड़ता है, क्योंकि क्या हुआ ऐसे, तो मुझे लगता है कुछ बोलना चाह रहे हो क्योंकि एक देखा है पहली बार साजन की आंखों में प्यार, है ना, अब जाके आया मेरे बेचैन दिल को करार, है ना। ये 30 साल पहले ये गानों को लिखना बड़ा नया नया लगता था, इसलिए वो गाने हिट भी हो गए। अब आपको थोड़ा और एक लेयर नीचे जाना पड़ेगा लिखने के लिए। तो आप देखेंगे कि आजकल वर्ड्स होते हैं आधा मैं आधा ये आधा प्यार, या तो अब लिरिक्स के भी एक दे हैव स्टार्टेड यूजिंग डिफरेंट वर्ड्स, इश्क सूफियाना, तो ये पीपल आर नाउ फाइंडिंग न्यूअर थिंग्स। तो वो जो आप कह रहे हैं बात ठीक कह रहे हैं, मेहनत ज़्यादा लग रही है अभी, क्योंकि इफ मेहनत नहीं करेंगे अगर तो दे विल स्टार्ट साउंडिंग लाइक देयर प्रेडिसेसर्स। जी बिल्कुल बिल्कुल, has already saturated or very difficult to get, but they brought out in this decade lovely compositions, original compositions, and so adhering to your mind, body, and soul. It's really challenging for them, and they've done a fabulous job. Okay, the last question over here. Yeah, ma'am, go ahead. पर आपने बिल्कुल अपनी conversation के शुरू में ही बताया कि जब आप 32 languages का mention कर रहे थे कि आप कैसे सीखते हैं, जैसे आपने बोला कि South Indian बाला सुब्रमण्यम जब से गाते हैं तो जॉ मूवमेंट, या जैसे आपने उनका नोटिस किया कि लिप मूवमेंट। अब क्या हुआ है कि जो बच्चे प्री स्कूल जाना शुरू भी किया था और उनके तो मास्क लग गया टीचर्स के भी फेस पे और बच्चों के भी फेस पे, तो पियर तो अब जॉ मूवमेंट हुई, तो इससे क्या उनको एक बडिंग सिंगर्स को कोई फर्क पड़ेगा, छोटे बच्चों को फर्क पड़ेगा? मैं आपसे ये पूछना चाहती हूँ। एक क्वेश्चन पूछना चाहूंगी, आप दिल्ली से हैं? जी था, आपका था मैं कभी दिल्ली वापस आने का इरादा है? देखिए मैं तो वन डे एट अ टाइम जीता हूँ, मैं कुछ प्लान नहीं करता। मुझे कोई पूछता है कि 5 साल के बाद में आप कहाँ, मैं कुछ नहीं, कुछ झूठ बोल रहे हैं आप, मुझे कुछ नहीं पता क्या होने वाला है। आई डोंट प्लान माई लाइफ एट ऑल, आई जस्ट लीड वन डे एट अ टाइम। दिल्ली बुलाएगी तो कभी आ जाएंगे। हालांकि मुझे ऑनेस्टली मुझे मुंबई ज़्यादा पसंद है, क्योंकि मेरे दिल्ली का एक्सपीरियंस इतना अच्छा नहीं रहा है, बिकॉज हम लोग थोड़े से तहजीब वाले लोग थे स्कूल में बचपन में, एंड आई सॉ अब शायद दिल्ली बदल गया हो सकता है, बट आई नेवर फाउंड इट टू बी अ वेरी सेफ प्लेस फॉर माई सिस्टर एट दैट पॉइंट। जब मैं था, मैं मेरी बहन के साथ में स्कूटर में जा रहा हूँ यहाँ पे, अगर शुक्र है मैं दिल्ली छोड़ दी टाइम पे मैंने, वरना मैं भी वो बन जाता मानो मैं। तो मेरे दोस्तों भी सब जहाँ लड़की देखी ऐसे घूमने, जहाँ ऐसे घूमने, मेरे भी आदत पड़ गई ऐसे। इट वॉज जस्ट इट बिकेम अ हैबिट। देन आई रीच बॉम्बे एंड आई रियलाइज बॉम्बे में लड़कियाँ हाथ में हाथ डाल के चल रही हैं, कोई देखी नहीं रहा कुछ भी। दिस इज बेटर प्लेस टू बी, सो आई फेल्ट ये मेरा दिल्ली की याद है, इंप्रेशन है, व्हेन आई वाज 18 इयर्स ओल्ड। आई थिंक आई होप इट्स चेंज नाउ, I hope it's better. Having said that, I feel Bombay is a place where I have found my, you know, like-minded, hard-working people. Not that Delhi mein nahi, but Delhi mein thoda sa laid-back attitude hai. Maine yahan pe shooting karke rakhi hai. Matlab Delhi mein, jaise Bombay mein camera man bhag raha hoga yahan se, waise sab se hoga. Kuch Delhi mein, oh Handa ji, tusi kar do ji, aa jao. ਉਹ ਐਸੇ ਵਾਇਆ ਕਰ ਦੋ ਜੋ ਉਹ ਗੁਪਤਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਲਓ ਜੀ, ਹਾਂਜੀ ਉਹ ਬੱਚੇ ਕਰ ਲੈਣਗੇ, ਐਸੀ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸਭ। ਤੂੰ ਉਹ ਜੋ ਐਟੀਟਿਊਡ ਹੈ ਉਸ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਬੰਬੇ ਇਜ਼ ਅ ਮੋਰ ਵਰਕ ਫਰੈਂਡਲੀ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈ।
But now, if Delhi will call you, there's the parliament here. So, ab to us silsile mein mere khayal se next. No, I'm too good to be in a business like. No politics for Sonu Nigam. No politics for Sonu Nigam. No. Even if some party offers. They have offered me, but I will be a liability for my own party. Because I will speak the truth and they won't be able to manage it. So for me, I don't belong to any right wing or left wing. I'm the center. And yahan pe kya hai ki ya to ab right wing hai ya left wing hai. Aur matlab left wale sochte hain ki matlab right haath ko bhi kaat dun, right aag bhi nahi marungi main, marunga. Aur right walon ko bhi same problem hai. I don't believe in all this. But as I said, never say never again. You never know, main bahar ka pradhanmantri banne wala hoon aage chalke. You never know. Kya pata? Destiny ka kuch nahi kaha ja sakta. Sonu ji, ek last question. Question nahi, but I would like, we've learned a lot. Aapne itni cheeze batayi. Usme hum log bahut kuch seekhe aaj. Par ek last message aap hum logon ko dena chahenge, sab flow members ko. मैं क्या आपको मैसेज दूंगा? आप सब समझदार आत्मा यहाँ बैठी हुई हैं. आपको तो मैं थैंक यू बोलूँगा. आपके आपके सत्संग में मुझे अच्छा लगा. आपके इट वाज अ गुड. सबकी वाइब्स अच्छी हैं, सबके सवाल अच्छे हैं. प्लेजर मीटिंग ऑल ऑफ यू. एंड आप कुछ until today, I'm sitting here, the same kind of fear, the same kind of doubt as I have gone through it. In so early stage, you are here and you're doing this, this, this. So today, I got a lot of validation. The most important thing I would like to share with you all is, in the morning, I was thinking, if I get a chance to speak to you, I will tell you to sing this song, and today you did it. I think that was a telepathy. I don't know, but it happens today. Thank you so much for that song. And whatsoever we are, I'm doing today, giving me the validation, I'm going on the right way. Thank you so much. Thank you. Thank you. Sonu ji, may God... वो कहना चाहती है वो. अभी गाना बना छोड़िए अभी. हाँ हाँ. अरे अभी गाना बना अभी हो गया. अभी गाना हो गया बिल्कुल. शाम को सोनू जी. हाँ जी. Everybody has asked you to sing. I want God to give you a very long life. Thank you. And इसको खत्म करते समय आप खाली वो गाना सुना दीजिए. अभी मुझ में बाकी बहुत. मतलब लाइफ को खत्म करते वक्त. We'll sign off with that. या क्या बोला आपने? क्या चाहती हैं आप? May God give you a long life. और उसको खत्म करते वक्त मैं चाहती हूँ कि आप वो गाना गाएं. Why signing off? आपने कहा है. मैं आपने कहा है बात और मैं. I'm not a very good speaker. कोई बात नहीं. हाँ जी. ये जब मैंने पूछा तो रात पड़ी थी. आपने सुना नहीं था? हाँ नहीं नहीं ये नहीं नहीं ये सवाल उस ये अलग है. इसमें डेप्थ है. ठीक है सर. ये एक लेडी ने पूछा. चलिए आंसर. हुआ था हार्ट ब्रेक तो हुआ था, लेकिन मुझ जैसे गधे का हार्ट ब्रेक होना ही चाहिए था. मतलब आई वॉज सच अ डफर when I was a young boy. I was only such a simple, इतना सीधा था मैं. शर्माने वाला, मतलब लड़की दिखी तो ऐसे देख लिया, ऐसे शर्माने वाला था. सारी हिम्मत तो बाद में आई मेरी, लेकिन पहले एकदम आई वॉज सच अ. सो येस आई डिड लाइक वन गर्ल एंड शी नेवर लाइक्ड मी. मतलब मैंने कभी पूछा भी नहीं उसे. आई नेवर हैड द गट्स टू आस्क, क्योंकि सेल्फ रिस्पेक्ट बहुत है ना. स्कूल में इज्जत बहुत है, टीचर बहुत प्यार करती है, सब बोलते कैसे मांगे कर, ना बोलते तो क्या होगा. तो स्कूल में तो कुछ किया ही नहीं, दोस्ती भी नहीं. बाद में देन आई हैड एंड इट वाज नॉट रियली दैट गुड. बट इट वाज आई वुड से आई लर्न्ड वेरी वेल इन द सेंस आई लर्न्ड फ्रॉम लाइफ वेरी वेल. आई हैव कम अ लॉन्ग वे. आई वाज नॉट अ वेरी आई वुडन्ट हैव बीन प्राउड ऑफ माई सेल्फ इफ आई वाज द सेम टुडे. आई हैव लर्न्ड अ लॉट एंड माई ऑल माई रिलेशनशिप्स विद ब्यूटिफुल पीपल हैव टॉट मी the value of life and you know ek class
मेरा कभी भी मतलब मेरा ऐसा कोई भी रिश्ता नहीं रहा है जो एक लोअर लेवल पे हो, ऐसा नहीं रहा. अच्छे अच्छे लोग मेरी ज़िंदगी में आए. और जहाँ तक गाने का और एक्सप्रेशन का सवाल है तो मैं आपको बता दूँ कि ठीक है, ज़रूरी नहीं है कि आपको जिस समय में आप वो गाना गा रहे हैं वो उसी मूड में होना ज़रूरी है. आपको ज़िंदगी सिखाती जाती है, आप सीखते जाते हैं. फिर आपको जब जैसे आपने पैसा कमा लिया, पैसा आपने बैंक में रख लिया, जब ज़रूरत पड़ी निकाल लिया, पैसा लेके घूमेंगे नहीं आप, तो वो दर्द या वो सीख लेकर आप हमेशा नहीं घूमेंगे. आपको जब ज़रूरत पड़ेगी तब निकालेंगे और उसे आप कन्वे करेंगे. हमेशा आप उसका कि मैं तो इस समय दुखी था तो मैं दुखी गाने गाऊंगा, या मैं सर मैंने गाना गाया था वो दिल डूबा नीली आंखों में ये दिल डूबा महबूब. उस गाने के दौरान मेरी शादी के बाद मेरा पहला महासंग्राम हुआ था मेरी बीवी के साथ में, और मैं इतना दुखी, मैं इतना परेशान, मैंने कहाँ फंस गया यार शादी करके, क्यों मैंने शादी कर ली. मैं इतना उस हालत में गाना बोल रहा है दिल डूबा मैंने कैसे गाया है जानता, मैं जानता हूँ, मतलब मेरा आत्मा रो रही और बोल रहा हूँ दिल डूबा दिलिया को भैया दिल डूबा. तो ऐसे होता है कभी कभी, आपको क्या गाना मिल रहा है और आप किस मूड में आ रहे हैं वहाँ पे. सो इट्स लाइक दैट. कैन वी जस्ट कट इट ऑफ हियर, ही रियली हैज. ये हम किसी और सेशन में बात करेंगे, ये बड़ा फिलोसॉफिक टॉपिक है, इस फिलोसफी में हम बाद में जाएंगे, फिर कभी जाएंगे. आज के लिए आई विल रीफ्रेज द क्वेश्चन. भगवान आपको बहुत लंबी उम्र दे. थैंक यू. फ्लो का सेशन खत्म करते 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 क्या आप हमें वो गाना सुना सकते हैं? चलिए मैं खड़े हो गया. अभी मुझ में बाकी बड़ी है जिंदगी. अब है सामने इसे छू लूं जरा, मर जाऊं या जी लूं जरा. इतने गाऊंगा मैं बस, अभी बिल्कुल आपको शो है. थैंक यू सो मच एवरीबॉडी. थैंक यू. दैट वाज जस्ट लास्ट 2 मिनट्स. That was quite an enlightening and intriguing musical saga from Sonu Nigam ji. Thank you for giving us such an opportunity and an amazing session, which much to take back with us. In span of just 47 years, you have accomplished so much and given so much to the industry and to all of us. We look forward to hearing your sensational music for years to come and decades to come. I would now like to call upon our Vice President, Shri Joyshree Das, to give the word of thanks. I think Dil Mange More, that's what the feeling is with all of us, and I don't think anyone wants to see me standing here. But I've got a job to do, and I just have to get on with it. So a very good afternoon, everyone, and it's an absolute pleasure to propose the vote of thanks for this exclusive interaction with none other than Sonu Nigam, the man who has been gifted with an extraordinarily melodious voice, an amazingly versatile talent. One of my personal favorites, Sonu Nigam is definitely one of the best singers of recent times. On behalf of Flo and myself, I would like to take this opportunity to thank Mr. Sonu Nigam for being with us today and addressing us. And thank you for enthralling us with some of your beautiful renditions. It left us yearning for more. And the life lessons that I think each one of us take from here is being happy, being good, always being truthful, counting on your blessings, I think it's, and gratitude. I think you practice it in your daily life and it teaches each one of us to do so. I think that's a powerful lesson for each one of us here. Thank you so very much. And sincere thanks to our moderator, Mr. Sushant Mehta, founder and CEO of Beast Studios, for steering the discussions so brilliantly. You made it all the more better for us. I thank all the past presidents here, the GB members, and all our guests here today. And thank you to our sponsors for the year 22-23. Platinum sponsors KEI Wires and Cables, GHCL, associate sponsor Art Dinox, and Ahuja Sons. I would like to make an important announcement here that members who would like to showcase their products during any of the Flow event should get in touch with our executive and director, Rashmi Sarita, and our email ID is flow@fiki.com. And thank you everyone for joining. Have a nice day, and till we meet again. Could I request the presidium for a quick picture?
excited होके थोड़ा सा खुशी होके आज खुशी सेशन था ना मजा आया ना या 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 hands up everybody okay give up the count सारे सारे हाथ ऊपर सारे हाथ ऊपर 1 2 3 smile everyone make some noise everyone come on once again once again make some noise Could I request the past presidents to come up quickly? The governing body members. Ladies, can we just maintain the decorum? He really has to leave in the next 1 or 2 minutes. Hello. So, Sonuji, while everybody is taking a picture. Come on, go up. सोनू जी सब लोग वार्म अप कर रहे हैं आपके साथ फोटो ले रहे हैं और सब लेडीज़ की तरफ से आई वॉन्ट टू से समथिंग अभी ना जाओ छोड़ कर के दिल अभी भरा नहीं राइट प्लीज़